أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے غفار ہے ستار ہے مسبب الاسباب ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ماجد سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام محفل مشاعرہ نمبر 241 لیے میں آپ کا میزبان نسیم شیخ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں میری جانب سے سلام محبت سلام عقیدت قبول کیجیے دوستو کل اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے مجھے ایک بہت ہی محبتیں آپ کی دستیاب ہوئیں کل سے اور آج تک الحمدللہ دو دن علالت کے باوجود علالت کی وجہ سے شدید بخار کی کیفیت اور اس میں میں پروگرام نہیں کر سکا کل کا جس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں اور آپ سے میں نے کل وال پر لکھ کر لگا دیا تھا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے جس وجہ سے شامل ہے مشاعرہ آج مشاعرہ ممکن نہیں ہے اور دوستوں نے جس انداز سے محبتیں دیں ان محبتوں نے مجھے توانائی بخشی اور آپ کی دعاؤں کے سبب یقیناً ایک دن بعد آج الحمدللہ 16 گھنٹے ہو چکے ہیں مجھے کوئی فیور نہیں ہوا اور الحمدللہ طبیعت نارمل ہو گئی میں نے اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور سجدہ شکر بجا لایا اور اس کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے صحت عطا فرمائی تندرستی عطا فرمائی الحمدللہ ثم الحمدللہ موج سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام محفل مشاعرہ نمبر 241 حاضر ہوں آپ کی محبتیں میرا سرمایہ ہیں آپ کی محبتیں اثاثہ ہیں یقیناً آپ کی محبتوں کے طفیل آپ کی دعاؤں کے طفیل اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے صحت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت کلی عطا فرمائے اسی طرح ہنستا مسکراتا کھلاتا رکھے آمین یا رب العالمین الحمدللہ موج سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام محفل مشاعرہ نمبر 241 کا ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں اور ہم انشاءاللہ تلاوت کلام پاک سے باقاعدہ طور پر مشاعرے کا آغاز کریں گے پھر بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عقیدت اور احترام سے گلدستہ نعت پیش کرتے ہوئے ہم اپنے اس شعری نشست کی جانب بڑھیں گے آج کا ہمارا جو مشاعرہ ہے وہ 241واں مشاعرہ ہے اور انشاءاللہ دنیا اردو کے معتبر حوالے ہمارے ساتھ جڑتے چلے جائیں گے جن کی محبتوں کو ہم سمیٹتے ہوئے اپنے اس مشاعرے کا اس پروگرام کو اختتام تک لے کر جائیں گے جہاں ہم دست دعا بلند کرتے ہوئے اس مشاعرے کا اختتام انشاءاللہ کریں گے مجھے سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام ان مشاعروں کے استحکام کا اس ان مشاعروں کے قائم کرنے کا اور ان کے تسلسل کو برقرار رکھنے کا کا جو مقصد ہے ہمارا وہ مقصد ایسا ہے جس کی وجہ سے ہمیں قوت ملتی ہے طاقت ملتی ہے توانائی ملتی ہے کہ ہم اپنی ان نشریات کو باقاعدگی کے ساتھ ایک تسلسل کے ساتھ اور ایک معیار کو برقرار رکھتے ہوئے ہم اس کو جاری رکھ سکیں وہ مقصد صرف اور صرف اس کورونائی گھٹن زدہ ماحول میں جہاں ہمارے سینئر شعراء کرام ہمارے بزرگ ہمارے اساتذہ ہمارے جو بہت محبت کرنے والی شخصیتیں گھروں میں مقید ہیں اور تنہائی کو اداسی کو سامنا کر رہی ہیں تنہائی اور اداسی کا سامنا کر رہی ہیں ایک گھٹن کا شکار ہیں اور گھٹن کا سامنا کر رہی ہیں ہم ان کے لیے چند انہیں مہیا کرنے کی جو موج سخن ادبی فورم میں اور میری پوری ٹیم اس سلسلے میں کوشاں ہے کہ ہم اچھا وقت جو ہے یہ انہیں دے سکیں اور وہ اس ہمارے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اپنے اشعار ہمیں سنا کر ہمارے اشعار سن کر کچھ وقت کچھ پل اچھے گزاریں اور زندگی کی جانب لوٹ سکیں توانا ہمت پا سکیں اور یقیناً ہم اس کوشش میں مصروف ہیں نیتیں ہیں اللہ جانتا ہے اللہ نے ہماری نیتوں کو شاید بہت اچھے سے سمجھ لیا یہی وجہ ہے کہ ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت کچھ عطا کیا دنیا اور دبت کے معتبر حوالوں کا ساتھ ہمیں عطا کیا آپ کی محبتیں آپ کی شفقتیں آپ کی عنایتیں ہمیں عطا کی یقیناً آپ کی محبت ہمارا سرمایہ ہے اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم دنیا اردو کی سب سے بڑی لائف اور ایک تسلسل کے ساتھ نشریات کو قائم کرنے میں کامیاب ہوئے اور اس سلسلے کا آج 241واں مشاعرہ لیے میں آپ کے سامنے حاضر ہوں میں نسیم شیخ ایک بار پھر آپ تمام احباب کی خدمت میں سلام محبت سلام عقیدت پیش کرتا ہوں یقیناً یہ بہت ہی میرے لیے اہمیت کے حامل مشاعرے ہیں کیونکہ ان مشاعروں میں مجھے آپ کا ساتھ ملتا ہے آپ کی محبتیں ملتی ہیں جو مجھے حوصلہ دیتی ہیں اور اس حوصلے کی بدولت میں روزانہ کی بنیاد پر یہ پروگرام ارینج کر سک رہا ہوں ان مشاعروں کا استحکام کر رہا ہوں اور اس کے تسلسل کو بھی برقرار رکھنے میں کامیاب ہوا ہوں
यकीनन मौज सुखन अदबी फोरम इस सिलसिले में आपकी मोहब्बतों का कर्जदार है और शुक्रिया अदा करता है। मौज सुखन अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 का हम आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह ताला तलावत कलाम पाक से, और फिर हम उसको बाकायदा तौर पर उस इन मुशायरे का आगाज़ कर देंगे। मौज सुखन अदबी फोरम आपका अपना मुशायरा है और ये प्लेटफॉर्म भी आपका अपना है। यहाँ हम आपके मुंतज़िर हैं, आपकी मोहब्बतों के मुंतज़िर हैं, और इन्हीं मोहब्बतों के तुफैल अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है अपना अदबी सफ़र तय कर रहे हैं, और अदबी सफ़र भी इस अंदाज से तय कर रहे हैं कि अपना सर उठाए, नज़रें झुकाए, नज़रें निदामत से नहीं बल्कि नज़रें एहतराम से झुकाए हम अपने इस सफ़र को जारी रखे हुए हैं। यकीनन मौज सुखन अदबी फोरम आपका अपना प्लेटफॉर्म है, और आपको खुशामदीद कहती है। हमारे और आपके दरमियान सिर्फ़ एक मैसेज का फासला है, आपका मैसेज हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल है, और यकीनन ये मैसेजेस आपके जो हमें मिलेंगे, जैसे ही आपका मैसेज हमें मिलेगा हम आपसे रابطہ करेंगे, आपको हम फौरी तौर पर इस प्रोग्राम का इस मुशायरे का लिंक जो है वो देंगे, आप उस लिंक को फॉलो करते हुए हमारे साथ जुड़ें और हमें अपनी शेर को, अपनी शख्सियत को, अपनी ज़ात को आप दुनिया उर्दू के सामने ला सकते हैं। मौज सुखन इस सिलसिले में आपके शायाना बचाना, आपको खुश आमदीद कहने के लिए बिल्कुल तैयार है। मौज सुखन आपका अपना प्लेटफॉर्म है, मैं बहैसियत नाज़िम आपको खुश आमदीद कहने के लिए बिल्कुल मौजूद हूँ। मैं मुंतज़िर हूँ आपकी मोहब्बतों का, आपकी इनायतों का, आपकी शफ़क़तों का। आप हमारे साथ शामिल हों और इस मुशायरे को रौनक बख्शें। मौज सुखन अदबी फोरम के ज़ेर एहतमाम महफिल मुशायरे रोज़ाना की बुनियाद पर हम यहाँ इनका इस्तेकाम करते हैं, और फिर हम जो है यहाँ अपने दोस्तों के साथ एक शेरी महफिल सजाते हैं, एक दूसरे से शेर सुनते हैं, एक दूसरे के शेर सुनकर दाद और तहसीन से नवाजते हैं, और इसके साथ साथ अपने होने का एहसास दुनिया उर्दू को तवानाई के साथ दिलाते हैं। हम 9 बजे शुरू करते हैं, आज भी हमने 9:10 पर हमने अपना मुशायरा, 11 मिनट पर हमने अपना मुशायरे का आगाज़ कर लिया। 11 मिनट मैंने दोस्तों का इंतज़ार किया क्योंकि कल हमारा मुशायरा नहीं हुआ था, इसलिए शायद दोस्तों ने यह समझा कि आज भी नहीं होगा, और अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक ताला ने मुझे सेहत अता की, और जिसकी वजह से महसूस कर रहा हूँ अपने आप को, और अपने अल्लाह का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, शुक्रगुजार हूँ अल्लाह का भी, और अपने दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपनी दुआओं में याद रखा, और उनकी दुआओं के बदौलत ही मैं आज अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने मौजूद हूँ। मौज सुखन अदबी फोरम के ज़ेर तमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 का हम आगाज़ करेंगे तलावत कलाम पाक से। हमारे साथ मौजूद हैं मेरे बहुत प्यारे दोस्त, भाई, साथी, और जिनकी मैं बहुत इज्जत करता हूँ, हमेशा इज्जत करता हूँ और करता रहूँगा। मेरी मुराद नज़र फातमी से है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके नसीम शेख? सबसे पहले अल्लाह का बड़ा करम है कि आज आप 241वें पड़ाव पर आ गए हैं, और हम इसी तरह दुआगु हैं कि आप आइंदा और मजीद मंजिलें तय करें, और हमारे जो ये दुनिया का घुटन ज़दा माहौल है इसमें जो बुज़ुर्ग शौरा हजरात और अदब्बा हजरात घरों में बैठे हुए हैं, उनके लिए ये एक बेहतरीन तफरी, अदबी तफरी है, और अल्लाह करे कि वो इसमें आपके साथ जुड़ें, मजीद जुड़ें, और उसमें वो भी अपना हिस्सा डालें। मुझे मालूम है कि क्योंकि मैं आपका एक हिस्सा हूँ, 550 से ज़्यादा शौरा और अदब्बा यहाँ शरीक हो चुके हैं, और ख़ास तौर से बुज़ुर्ग हजरात की तादाद इसमें ज़्यादा है जो पूरी दुनिया से हमारे साथ शामिल हैं, तो अल्लाह ताला इसी तरह उनकी तादाद को बरकरार रखे और वो हमारे साथ बहुसनों को भी इसमें शरीक हों और अपना हिस्सा डालें।
जी नजर भाई, बहुत खूबसूरत बात आपकी, बहुत खूबसूरत सुंदर बात बात आपकी, आपकी, और और यकीनन यकीनन आपकी आपकी ये ये बात बात हमारे हमारे लिए लिए बहुत बहुत अहमियत अहमियत की की हामिल हामिल है। है। नजर नजर भाई, भाई, आपसे आपसे मैं मैं दरख्वास्त दरख्वास्त गुजार गुजार हूँ हूँ कि कि आप आप तलावत तलावत कलाम कलाम पाक पाक से से बाकायदा बाकायदा तौर तौर पर पर मुशायरे मुशायरे का का आगाज आगाज करें। करें। जी जी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سامعین کرام، یہ سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات تلاوت کی گئی ہیں جن کا
तर्जुमा कुछ यूं है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है सब अल्लाह की मिल्क है, और जो कुछ तुम्हारे दिलों में है अगर तुम उसको जाहिर कर दो या छुपाए रखो अल्लाह ताला तुमसे इसका मुहासबा करेगा, फिर जिसको चाहे बख्श देगा और जिसको चाहे अजाब करेगा, और अल्लाह ताला हर शे पर पूरी तरह कादिर है। ए रसूल, पर अपने रसूल पर जो कुछ उसके रब की जानिब से नाजिल किया गया है वो इस पर यकीन लाया और मोमिनीन भी इस पर यकीन लाए। ये सब के सब अल्लाह ताला पर और उसके फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर ईमान लाए। कहते हैं कि हम उसके रसूलों पर ईमान लाने में किसी रसूल की तफरीक नहीं करते, और इन सब ने यूं कहा कि हमने सुना और खुशी से कबूल किया। ए हमारे परवरदिगार, हम तेरी मगफरत के आरजूमंद हैं, तेरी ही तरफ सब को लौट कर जाना है। अल्लाह ताला किसी शख्स को मुकल्लफ नहीं बनाता मगर उसकी ताकत के मुआफिक, उसकी कमाई का नफा भी उसी के लिए है और उसके किए का वबाल भी उसी पर है। ए हमारे परवरदिगार, अगर हम भूल जाएं या चूक जाएं तो हमसे इस पर मुआखजा न कर। ए हमारे परवरदिगार, हम पर किसी ऐसे सख्त हुक्म का बार ना डाल जैसे हमसे पहलों पर तूने डाला था। ए हमारे परवरदिगार, हमसे वो बार गिना ना उठवा जिसके उठाने की हम में ताकत ना हो, और हमसे दरगुजर फरमा और हमको बख्श दे और हम पर रहम फरमा। तू हमारा आका है, लिहाजा इन लोगों के मुकाबले में जो काफिर हैं हमारी मदद फरमा। वाखिर दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सदक अल्लाहु लज़ीम व सदक रसूलुन नबी करीम। जज़ाक अल्लाह। सुभान अल्लाह नजर फातमी एक खूबसूरत तलावत कलाम पाक उसके मानी बयान कर रहे थे। क्या उम्दा शरफ हासिल किया है नजर फातमी ने तलावत कलाम पाक का। मौजूद सफर अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशारा नंबर 241 का आगाज तलावत कलाम पाक से हम कर चुके। हमारे साथ मौजूद है इब्राहिम फातमी करपाची से, उन्हें खुश शाम भी कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खुश आमदीद कहते हैं। निगार बानो कैसी हैं आप? निगार नाज, आपकी आवाज हम तक नहीं आ रही है, कैसी हैं? नहीं निगार, आवाज आपकी नहीं आ रही है। आप अपने हैंड फ्री का जो है माइक दोबारा लगाइए ताकि आपकी आवाज हम तक आ सके। आपकी आवाज हम तक नहीं आ रही है, आप अपना हैंड फ्री सही करके लगाइए। मैंने हटा दिया, ये बताइए। वालेकुम अस्सलाम, मैं तो आवाज आ रही है? आ रही है जी, अब आ रही है आपकी आवाज। और सिलसिला हम मौजूद सुफन अदबी फोरम। आपकी तबीयत कैसी है नसीम भाई? अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर है, और बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह 12-14 घंटे हो चुके हैं, दोबारा फीवर नहीं हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। कल जो शिद्दत थी और गले की तकलीफ और सुबह से जो हुआ था, बहुत ठंड पड़ गई है ना, इसीलिए बहुत ज्यादा ठंड हो गई। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह तबारक तआला ने मुझे शिफा अता फरमाई। उसी का बस चलता है, उसी का इख्तियार है, वही चाहता है, और यकीनन उसने आप अहबाब की दुआओं के तुफैल बस जितना मुझे अलील रखना था उतना रखा, और उसके बाद मुझे सेहत अता फरमाई। मैं शुक्रगुजार हूँ उसका।
दोस्तों मौजे सुखन अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशारा नंबर 241 का हमने आगाज़ कर लिया है। हमें ज्वाइन किया है इब्ने अजीम फातमी ने कराची से, नज़र फातमी हमारे साथ कराची से मौजूद है, निगार बानो नाज हमारे साथ दिल्ली हिंदुस्तान से मौजूद हैं, और इसी सिलसिले में बहुत से दोस्त हमारे साथ इंशाल्लाह कुछ ही देर में और जुड़ते चले जाएंगे। दुनिया उर्दू के नामवर हमारे हवाले हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत खूबसूरत लब लहजे के शोरा कराम हमारे साथ शामिल होते हैं, ये हमारी यकीनन खुश नसीबी है और हमारे लिए काबिल इज्जत और काबिल एहतराम है। तमाम अहबाब जो मौज सुखन का हिस्सा बनते हैं, मौज सुखन में शामिल होते हैं, यकीनन ये हमारी खुश नसीबी है कि हम जो है वो शामिल हाल रहते हैं, और मुशायरे के मुशायरा जो हम मुनक़द करते हैं, मुशायरे गाह जो सजाते हैं, क्योंकि हम अपनी मुशायरे की दरिया खुलूस और मोहब्बत से बिछाते हैं, इसमें हमारे साथ दुनिया उर्दू के मोतबर हवाले जुड़ते हैं और ये हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल होता है। और हमें ज्वाइन किया है कराची से फरीदा आलम फहमी ने। फरीदा आलम फहमी को खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी तबीयत नसीम भाई? अल्लाह का शुक्र है, मालिक का बहुत करम, बिल्कुल ठीक। और हमें ज्वाइन किया है पूना हिंदुस्तान से निकट आरा ने। निकट आरा ने खुश आमदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। दिक्कत आ रहा है कि माइक कुछ बढ़ा रहा है, जिसकी वजह से हमारी आवाज शायद दिक्कत आ रहा तक नहीं जा रही है। और हमें ज्वाइन किया है नजर फातमी ने, हमारे साथ मौजूद है, उन्हें भी हम खुश आमदीद कहते हैं। सादिक अनवर असरी भी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। कैसे हैं तमाम अहबाब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है, और कुछ देर के लिए हमारा रास्ता मुनकता हुआ है। इंशाल्लाह ताला हम निकट आरा से रास्ता हमारा दोबारा हो जाएगा तो हम उन्हें भी शामिल मुशायरा करेंगे। और ये दोस्त हमारे हमारे लिए बहुत कीमती है, इनका साथ हमारे लिए बहुत कीमती है, यकीन ये हमारे मोहब्बत करने वाले दोस्त अहबाब दुनिया उर्दू के मोतबर हवाले हैं, जो अपने होने का एहसास बहुत कुव्वत और बहुत तवानाई के साथ दुनिया उर्दू को दिला चुके हैं और दिला भी रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल हमारे दोस्त हमारे साथ शामिल होते हैं, और हमारी कोशिश होती है कि हम इनके अहसास आप तक काफ़ी समातों तक मुंतकिल करें। यकीन मेरे कानून पर यह जिम्मेदारी है और मैं कोशिश करता हूँ कि अपने जो अहसास है, आपकी आवाज़ जो है, उनको आपकी समातों तक मुंतकिल करने में अपना किरदार अदा कर सकूँ। और अल्लाह तबारक ताला मुझे इस चीज़ में हमेशा सुरखरू करता है और सुरखरू कर रहा है। और कुछ रिटर्न आवाज आ रही है नजर फातमी के माइक से कैमरे से, और नजर फातमी के कैमरे से माइक से आवाज इसलिए रिटर्न आ रही है कि नजर फातमी मेरी आयादत को भी आए हुए और मेरे साथ यहाँ बैठे हुए हैं, मगर मुझे कहा के अपने माइक से, मैंने कहा आ जाए, मगर अब नज़र भाई से मैं कहता हूँ नज़र भाई अपना फ़ोन बंद कर दीजिए ताकि आप मेरे ही कैमरे से यहाँ शामिल मुशायरा हो जाए। तो सिलसिला हमारा चलेगा। निगार नाज बानो हमारे साथ मौजूद है और उन्हें हम खुश आमदीद एक बार फिर कहते हैं। सिलसिला हम मौजूद सुखन अदबी फोरम का चलाएंगे और यकीनन चलाते आ रहे हैं बेंगलोर हिंदुस्तान से, और हालिया मुजफ्फरपुर हमारे साथ मौजूद हैं सादिक असरी। सादिक अनवर असरी खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सादिक भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहु। खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है, मालिक का एहसान, बिल्कुल ठीक ठाक। और अब मैं नज़र भाई से दरख्वास्त गुजारूँ कि वो मेरी सीट पर आए और मेरे साथ यहाँ आए और तलावत कलाम पाक को अदा कर चुके हैं, उनसे मैं दरख्वास्त गुजारूँ कि वो नाते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारगहे रिसालत मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने का शरफ़ हासिल करें। हमें
मैसेजेस में बहुत से अब आपने ज्वाइन किया हुआ है। शमीम चौधरी अस्सलाम वालेकुम कह रही हैं, सेहत याबी के लिए आमीन कह रही हैं। शाहिदा शाह भी ने मुबारकबाद दे रही हैं और शकील याजिश भी सलाम कह रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम। फरीद चौधरी अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, आवाज़ की आवाज़ और तस्वीर देखकर दिल की खुशी हुई। आप अभी मुकम्मल फिट नहीं हैं शाह फरीद भाई, अल्लाह करीम के बहुत मोहब्बत हैं आपकी। अल्लाह तबारक ताला ने मुझे सेहत अता की है। मोहम्मद अली अयाज अस्सलामु अलैकुम और सलमा रज़ा सलमा भी अस्सलामु अलैकुम कह रही हैं। बहुत से दोस्त जुड़ रहे हैं, सिलसिला चल रहा है। हमें पूना से ज्वाइन किया है निखत आरा ने। अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद। वालेकुम सलाम, मेरी आवाज़ पहुँच रही है? जी जी, आवाज़ आ रही है निकट। और आपको मौजूद सुखन अदबी फोरम के इस प्लेटफॉर्म पर हम खुशामदीद कहते हैं। और मैं चाहूँगा कि नज़र फातमी हमारे साथ मौजूद है। नज़र फातमी को मैं अपनी सीट दे रहा हूँ कि वो यहाँ आए और बारगाह रिसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में नाज़िर पेश करें। जी नज़र भाई, आइए तशरीफ लाइए। जी बिस्मिल्लाह। सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आज नसीम भाई की सीट पे कब्जा करके आपके साथ मुखातिब हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत नात के चंद अशआर कबूल फरमाए। अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा यानी महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में नात के चंद अशआर। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه। पहली बहार बागे रिसालत हुजूर है। पहली बहार बागे रिसालत हुजूर हैं। जिन पर हुई है ख़त्म नबूवत हुजूर हैं। जिन पर हुई है ख़त्म नबूवत हुजूर है। हर दौर के लिए है चरागे रहे हयात। हर दौर के लिए है चरागे रहे हयात। हर दौरे गुम रही में, हर दौरे गुम रही में हिदायत हुजूर हैं। हर दौरे गुम रही में हिदायत हुजूर हैं। और कोले खुदाए पाक मोहम्मद का कौल है। कौले खुदाए पाक मोहम्मद का कौल है। कुरान की रगों की हरारत हुजूर है। कुरान की रगों की हरारत हुजूर है। और खोले हैं भेद सारे मकान ला मकान के। खोले हैं भेद सारे मकान ला मकान के। दोनों जहां की दानिशो हिकमत
हुजूर है दोनों जहां की दानिशो हिकमत हुजूर है। और खास तौर से फातिमा भाई देखिएगा खल्लाके कायनात की तखलीके खल्लाके कायनात की तखलीके अव्वली इंसानियत की रूह है सदाकत हुजूर है इंसानियत की रूह है सदाकत हुजूर है। और आप आखरी दलील है दीने खलील आप आखरी दलील है दीने खलील की नबियों ने दी है जिसकी बशारत हुजूर है। वाह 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 माशाल्लाह जिसकी बशारत हुजूर है। और मक्का की फतह बन गई इस बात का सबूत मक्का की फतह बन गई इस बात का सबूत अपने पराए सब पे ही रहमत हुजूर है अपने पराए सब पे ही रहमत हुजूर है। और पैदा फसीले शब में किए आप ही ने दर पैदा फसीले शब में किए आप ही ने दर वो साहिबे निगाहो बसीरत हुजूर है वो साहिबे निगाहो बसीरत हुजूर है। और मक्के की मक्के की रहमत के मैं हूँ गुनाहगार नजर फिर भी है खबर मैं हूँ गुनाहगार नजर फिर भी है खबर महशर में आसियों की शफाअत हुजूर है महशर में आसियों की शफाअत हुजूर है। और जिन पर हुई है खत्म नबुवत हुजूर है पहली बहार बागे रिसालत हुजूर है रिसालत हुजूर है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जज़ाक अल्लाह भाई जज़ाक जज़ाक बहुत बहुत
जी अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाए नजर फातिमा की खूबसूरत नाते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अकीदत और एहतराम से पेश कर रहे थे। सिलसिला मौजूद सफल अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशारा नंबर 241 का हम जोड़ते हैं और तलावत कलाम पाक नजर फातिमा ने सआदत हासिल की गुलदस्ता नाज़ बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश करने की सआदत नजर फातिमा ने हासिल की। दोस्तों मौजूद सफल अदबी फोरम में कई दिनों से एक मैंने सिलसिला शुरू किया हुआ है कि नाते नबी तलावत कलाम पाक और नाते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मैं अपनी जानिब से एक नातिया सिलसिला है जो नज़्मों की सूरत में है वो मैं पेश करता हूँ और हमदिया नातिया इल्तिजाए हैं उसमें इस्तगासे हैं मनकबतें हैं दुआएं हैं यानी कि तसव्वुफ़ के हवाले से कुछ नज़में हैं जो मैं शामिल करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इन नज़मों की किताब अनकरीब मार्केट में आएगी अदबी दुनिया में आएगी और मैं दुआगो हूँ दोस्तों से दरख्वास्त गुजारूँ कि वो ज़रूर मेरे लिए दुआ करें कि मैं इस किताब को मंजर आम पर लाने में कामयाब हो जाऊँ। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी मैंने बारीक बहुत बारीक इसमें एक नुक्ते को उठाया है बहुत ही बारीक नुक्ता है और मुझे पता है कि बहुत से अहबाब को इस पर एतराज़ भी होगा और इस पर बहुत से अहबाब जो हैं वो यकीनन इस पर सोचेंगे भी और क्योंकि मेरी अपनी सोच है मेरी अपनी एक इसमें एक ख्याल है ऐसा जो मेरे दिमाग में आया जो अल्लाह तबारक ताला ने ही यकीनन अता किया होगा और लिखने की कुव्वत भी अल्लाह तबारक ताला ने अता की। मैंने उस बहुत बारीक ख्याल को पिरोने की कोशिश की है और वो ख्याल मैं आपके सामने पेश करता हूँ नज़्म की सूरत में और बहुत ही अदब और एहतराम के साथ दुरूद शरीफ पढ़ते हुए दुरूद पाक के साए में और यकीनन मैं वो आपकी समातों की नज़्म कर रहा हूँ। उन्वान है नज़्म का उम्मती आगे आए उम्मती आगे आए मेरे नबी की शिजात मेरे नबी के कौल मेरे नबी की शिजात मेरे नबी के कौल फलक के माते खा झूमर गुरूर लफ्ज़े कुल आया हुई है जो मखलूक उसके दिल का सुकून नया है जो भी जहां पर है उसका फख्र यकीन नया है जो भी जहां पर भी उसका फख्र यकीन। एक आवाज गूंज रही है मैं किसी को माइक बंद करता हूँ जी निकल तारा आपके यहाँ से आवाज रिटर्न आ रही थी मैंने आपका माइक बंद किया है आप समाप्त कीजिएगा। मेरे नबी की शिजात मेरे नबी के कौल फलक के माथे का झूमर गुरूर गुरूर लफ्ज़े कुन आया हुई है जो मखलूक उसके दिल का सुकून निहां है अब भी नसीम भाई जी अब भी रिटर्न हो रही है आवाज एक मिनट आप देखिए अब बिल्कुल सही है हाँ जी सही है जी। तो शाहिद सिद्दीक अनवर भाई आपके यहाँ से भी रिटर्न आ रही थी आवाज और सिलसिला देखते हैं निकत आरा के यहाँ का माइक मैंने खोला है निगार आसमानों का खोला है मैंने माइक और फरीदा आलम फहमी का भी माइक खोला है फरीदा आलम के यहाँ से भी हल्की सी आवाज़ रिटर्न आ रही है बहरहाल देखते हैं क्या क्या होता है। बहरहाल अब मैंने ये माइक बंद किए हैं दोस्तों और जो माइक खुले हैं वो खुले हैं देखिएगा कि नज़्म का उन्वान है उम्मती आगे आए मेरे नबी की शुजात मेरे नबी के कौल फलक के माथे का झूमर गुरूर लफ्ज़ कुल आया हुई है जो मखलूक उसके दिल का सुकून नया है जो भी जहाँ पर है उसका फख्र यकीन नबी वो जिस पे खुदा खुद दुरूद को भेजे दिलासा देने को कौसर उतार दे जिस पर मुकाम उसका अगर देखना है तो आंखें कुरान के 30 सिपारों में रख के देखो तुम खुदा का लहजा बता देगा मुस्तफ़ा का मुकाम खुदा ने क्यों कहा महबूब क्यों कहा यासीन खुदा है किस लिए कहा है किस लिए नूरुल बशर कहा है क्यों तहा कहा है किस लिए नूरुल बशर
कहा है क्यों तहा खुदा ने कह के मुजम्मिल कुरान के पारों में दिया है कह के मुदस्सर प्याम क्या आखिर खुदा के रास्ता बुलाया है मुंतहा पर क्यों दिया है खत्म नबूवत का ताज क्यों आखिर कहा है किस लिए आखिर को रहमत आलम कुरान बताएगा सब कुछ कुरान से बात करोगे कुरान से बात करो ये दिखाएगा तुमको कि तुमसे कौन मुखातिब है गर समझ जाओ कि कौन तुमसे मुखातिब है कह रहा है क्या डरा रहा है या रास्ता दिखा रहा है तुम्हें है कौन तुमसे मुखातिब अगर समझ जाओ तो उसकी बात का दिल से जवाब दे देना तो अपने बारे में तुमको भी इल्म होगा यही कि तुमसे प्यार खुदा कर रहा है करता है तुम्हें काम से इंसान करोड़ हाओ यहाँ तुम्हारी फिक्र है कितनी उसे जो खालिक है जान जितने भी हैं और जितने आलम है आया है और नया जो है उसका खालिक है हर एक शे पे है कादिर कदीर है वही न उसका कोई है सानी न कोई हमें अमसर वो कुन कहे तो हर एक शे जहूर पा जाए वो हुक्म है वो जिसके हुक्म से मूसा को राह नील भी दे वो जिसके हुक्म से मछली की कैद यूनुस हो वो जिसके हुक्म से मछली में कैद यूनुस हो वो जिसके हुक्म से मछली उगल दे यूनुस को जवानी बख्श दे बूढ़ी सी जो जुलेखा को जो एक कजल्ली से उस तूर को करे सुरमा वो जिसको कह दे कि मेरा है ये खलील तो फिर ना आग उसको जला पाए वो रहे महफूज तो एक बार फकत दिल से पूछ लो अपने वो जिसको कह दे कुरान में कि है मेरा महबूब तो सोचो मर्तबा क्या होगा ऐसी हस्ती का वो हस्ती जिसको खुदा ने दिया है ये रुतबा वो हस्ती जिस पे कुरान का नुजूल हो जाए वो हस्ती उंगली उठाए तो चांद हो टुकड़े दुआ जो मांगे दुआ वो कबूल हो जाए वो जिस दरख्त के साए में बैठ जाए अगर तो उस दरख्त की किस्मत चमक चमक जाए वो थाम ले जो उठाकर जमीन से एक पत्थर तो वो भी हिज रहे उस वक्त का नाम पा जाए वो घर बनाए जहाँ इस जमीन पर अपना रियाज हो कि वो जन्नत का गोशा हो जाए जिसे नसीब हो सोमत अजीम तर उसकी सहाबी हो कि माने पे वो भी छा जाए उठा के हाथ दुआओं में नाम ले जिसका उम्र वो हो कि मुकामे साहब पा जाए जो एक रात में तामीर कर दे बागे खजूर जो सूखी शाख को देकर कहे कि लो थामो तो शाख फातह तलवार हो के छा जाए गवाही देने को जिसकी खुदा की कुदरत से हो बंद मुट्ठी में पत्थर जुबान पा जाए तो ऐसी हस्ती का रुतबा बयां करूं कैसे कहां से लाऊं मैं अल्फाज जो मेरे दिल की अकीदतों को करें अक्स मेरे मतलब का मैं उसके नाम के इत्मीन की करूं तशरी तो चाहे खुश्क समंदर भी साथ हो जाए जमीनों आसमां के आसमान के बिछ जाए साथ मेरी भी साथ मेरी नहीं फिर भी कर सकूं तशरी मैं एक मीम की यकीन मानो कुरान में उसकी झलक है खुदा के लहजे में सो एक बात मेरी ये सुनो तुम भी जो उसके दोस्त सहाबी हैं जितने भी जो भी वो जिनके बारे में खुद कह रहा है के लोगों ये मेरे जितने सहाबी हैं ये सितारे हैं है इनका रास्ता जन्नत का रास्ता सो तुम वो इनका जिक्र तो एक एहतराम लाजिम है ना इनके बारे कोई जाती राय दो अपनी जुबान को कुफ्र में रखो ना दो कोई फतवा ये मेरे दोस्त हैं असहाब हैं सहाबी हैं ये जन्नती है ये जन्नत के मेरे साथी हैं मुकाम आपने ये तय किया सहाबा का खुदा के बाद हो जिसका मुकाम सोचो फिर जो उनके अपने घराने का हो वो क्या होगा वो जिनके दिल में कुरान भी कयाम करता हो वो जिसके शानों पे एक मोहर हो रिसालत की महक हो जिसके पसीने में मुश्क अत्थर की जमीन पे अर्श तलक जिसकी शहनशाही हो वो जिसके सामने हो बाअदब फरिश्ते भी तो ऐसी हस्ती का घर बार सोचो क्या होगा है उम्महात ये मोमिन के खुद खुदा कह दे हर एक सोजा का जो है निकाह में उनके तो उनके सामने हम क्या हैं कुछ नहीं हम तो
वो जिसके कांधों पे मोहरे नबी का जलवा हो, तो उसके कांधों पे जो चढ़ के खूब खेले हों, तवील जिनके लिए कर दिए गए सजदे, वो बच्चे कौन है, क्या है मुकाम, क्या उनका, क्या ऐसा कोई कलम है, कोई मुसन्निफ है जो उनके बारे में लिखे बताते दुनिया को कि रुतबा उनका है ये और मुकाम है ऐसा। कुरान जिनकी सदाकत की खुद गवाही दे, कुरान का कौन है मुनसिफ, कुरान का कौन मुसन्निफ है, किसने लिखा है, क्या उससे बढ़ के कोई और भी मुसन्निफ है, नहीं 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 मुमकिन नहीं है ये मुमकिन, तो फिर ये बरपा क्यों इस कदर फसाद, भला फला ने ऐसा किया और फला ने ऐसा किया, हमारे ये हैं सहाबा तुम्हारे ये हैं भला, अरे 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 ये किसने तफरके को कर दिया पैदा, अरे ये किसने तफरके को कर दिया पैदा, अरे ये किसने किया है भला हमें तकसीम, अरे ये किसने बर किया है भला हमें तकसीम, अरे ये जुल्म भला किसने हम पे ढाया है, अरे जो दीन मुकम्मिल ये कर गए अपना, अरे जो दीन मुकम्मिल ये कर गए अपना, अरे जो राह दिखा कर गए हैं वो अपनी, क्या तुमने उन पे भरोसा नहीं किया बोलो, क्या तुमने उन पे भरोसा नहीं किया बोलो, क्या तुमको उन पे भरोसा नहीं था कुछ बोलो, यकीन तुमको नहीं था जरा सभी उन पर, जो तुमने दीन को मर्जी से अपनी बांट लिया, जो तुमने दीन को मर्जी से अपनी बांट लिया, सुनो वो देखो वो रास्ता, वो कब्र का रास्ता बुला रहा है तुम्हें, और यही बसते हैं कि उस पे चलने से ना रोक पाओगे खुद को, गुजर के पहुंचोगे तुम उनके सामने जिस दिन, तो क्या कहोगे भला जब सदाएं आएंगी कि आए आए मोहम्मद के उम्मती आए, तो कैसे आगे बढ़ोगे बताओ मुझको जरा, नबी ने जिसको मुकम्मल किया था उस दिन के नबी के साथी थे जितने नबी के थे असहाब, नदी का कोई भी हिस्सा था ना सहाबा में, ना कोई शिया था सुन्नी था ना वहां भी था, अरे कोई भी तो फिरका नहीं था जब उनमें, अरे एक शख्स था उम्मत में उम्मती सच्चा, सोचता हूँ कि क्या होगा उस घड़ी, जाने सदा लगेगी कि आ जाए उम्मती आगे, तो रोक देंगे फरिश्ते कदम उठाने से, तो क्या करोगे भला किसको तुम पुकारोगे, तुम्हारी आंखों में आंसू भी तब नहीं होंगे, न मौत आएगी तुमको न नींद आएगी, तो फिर बताओ मुझे वो क्या करोगे तुम आखिर, सुनो मैं तुमको बताता हूँ, मैंने देखा है कुरान ने मुझसे कहा है बहुत मोहब्बत से, खुला है तौबा का दर, दर खुला है तौबा का, अभी है वक्त के दिल से पुकार लो रब को, अभी है वक्त के बच जाओ इस खसारे से, कि जिसकी हो नहीं सकती कोई तलाफी वहां, वो कह रहा है कि मोमिन मेरे मेरे मोमिन, करेंगे तौबा अगर सिद्क पढ़ के अस्तगफार, माफ कर दूंगा उनको मैं क्योंकि कादिर हूँ, रहीम हूँ मैं हूँ रहमान मैं ही खालिक हूँ, मैं जुलजलाल हूँ अपने जलाल की है कसम, करेंगे तौबा अगर सिद्क बख्श दूंगा उन्हें, माफ कर दूंगा सबको, माफ कर दूंगा, माफ कर दूंगा सबको, माफ कर दूंगा। बहुत शुक्रिया दोस्तों, अल्लाह एक छोटा सा नुक्ता था, उस नुक्ते को मैंने महसूस किया तो उसको मैंने इस नज़्म में अनुवाद किया है और आपकी समातों की नज़र किया है, पहली बार मैंने कहीं ये नज़्में पढ़ रहा हूँ और इंशाल्लाह ताला ये तमाम नज़्में यकजा होकर एक किताब की सूरत में अनकरीब बस इसी महीने में इंशाल्लाह मंजर आम पर आएंगी, आवाज़ दिल के नाम से, और ये तमाम नज़्में जो हैं मेरी आवाज़ हैं दिल की जो मैंने महसूस किया वो शामिल होंगी। अल्लाह तबारक ताला हम सबको हिदायत अता फरमाए, हम सबको सच्चा रास्ता दिखाए, हम सबको कलम का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। मौजे सुगन तदरी फोरम का तेरे अहतमाम महफिल मुशारा नंबर 241 का हम आगाज करने जा रहे हैं, हमारे साथ मौजूद है इब्ने अज़ीम फातमी कराची से, फरीदा आलम फहमी हमारे साथ मौजूद है कराची से, आज सादिक अनवर आसरी हमारे साथ मौजूद है हिंदुस्तान से, निकट आरा हमारे साथ हिंदुस्तान से मौजूद है, पुणे से निगार बानो हमारे साथ दिल्ली हिंदुस्तान से मौजूद है, इब्ने अज़ीम फातमी कराची से हमारे साथ मौजूद है। मैं इब्ने अज़ीम फातमी की जानिब बढ़ूंगा, आज हमारे को होस्ट भी हैं और हमारे मेज़बानों में हैं, मैं इब्ने अज़ीम फातमी से दरख्वास्त गुजारूँ कि अपने कलाम से बाकायदा तौर पर हमारे इस मुशायरे को आगे। जी जी बहुत शुक्रिया तमाम आदाब के, सलाम सलाम। बिल्कुल ताज़ा गज़ल है
मेरी आवाज इको हो रही है। अब ठीक है, ठीक है। हाँ तो देखिएगा, मतलब निगार बानो के आपसे रिटर्न आ रही थी जी आपका। अच्छा, मैं अपनी बात मनवाता नहीं हूँ एहतियातन, मैं अपनी बात मनवाता नहीं हूँ एहतियातन, किसी को कुछ भी समझाता नहीं हूँ एहतियातन। अरे वाह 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 वाह। मैं अपनी बात मनवाता नहीं हूँ एहतियातन, किसी को कुछ भी समझाता नहीं हूँ एहतियातन, न जाने कौन कब मिल जाए यूं ही रास्तों में, न जाने कौन कब मिल जाए यूं ही रास्तों में, सो घर से अब कहीं जाता नहीं मैं, सो घर से अब कहीं जाता नहीं हूँ एहतियातन, सो अब घर से अब कहीं जाता नहीं हूँ एहतियातन, और न जाने फिर कभी लेकर वो आए या ना आए, न जाने फिर कभी लेकर वो आए या ना आए, कोई तोहफा हो ठुकराता नहीं हूँ एहतियातन। समझे नसीम भाई, नसीम भाई चकवाल की रेवड़ी, मीठा मीठा हाँपा। न जाने फिर कभी लेकर वो आए या ना आए, कोई तोहफा हो ठुकराता नहीं हूँ एहतियातन, और मैं अक्सर खौफ से अंदर ही अंदर कांपता हूँ, मैं अक्सर खौफ से अंदर ही अंदर कांपता हूँ, मगर मुश्किल से घबराता नहीं हूँ एहतियातन। क्या कहने इब्ने अजीम फातिमी भाई, एक ऐलान समाप्त कीजिए। कोई जी जी, कोई तोहफा और ठुकराता नहीं हूँ। तो प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान ने चकवाल से जो रेवड़ियां हैं चकवाल की सौगात, वो मुझे पार्सल भेजे हैं। एक मेरा, एक फरीदा आलम फहमी का, इब्ने अजीम फातिमी का, शुजाउज़्ज़मा खान शाद का, और शायदा उरूज खान का, और नजर फातिमी, नजर फातिमी छः। तो ये आपका डब्बा जो है, ये उसका, ये मैं नजर फातिमी तशरीफ लाइए, नजर फातिमी तशरीफ लाइए, ताकि मैं रिकॉर्ड कर दूं, क्योंकि मुझ पर इल्जाम ना लगे। ये और ये जाके इब्ने अजीम फातिमी को देना, और ये आपका है। बहुत शुक्रिया। हाँ, मैं कोई तोहफा ठुकराता नहीं हूँ, निकट आ रहा, सही कहा ना, मैंने गवाह बना के इनको दिया है। हाँ हाँ, और नसीम भाई ये आज ही मैंने कहा है, और ये मेरे जहन में भी चकवाल की रेवड़ी थी जी। न जाने फिर कभी लेकर वो आए या ना आए, कोई तोहफा हो ठुकराता नहीं हूँ एहतियातन, और मैं अक्सर आपके पास, आप बेफिक्र रहिए। बहुत शुक्रिया जी। मैं अक्सर खौफ से अंदर ही अंदर कांपता हूँ, मगर मुश्किल से घबराता नहीं हूँ एहतियातन, मगर मुश्किल से घबराता नहीं हूँ एहतियातन। और शेर देखिएगा कि तमन्ना आरजू हसरत बहुत रखता हूँ दिल में, तमन्ना आरजू हसरत बहुत रखता हूँ दिल में, उसे ये बात बतलाता नहीं हूँ एहतियातन। तमन्ना आरजू हसरत का एहतियातन का खूबसूरत इस्तेमाल। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तमन्ना आरजू, बहुत शुक्रिया जी। तमन्ना आरजू हसरत बहुत रखता हूँ दिल में, उसे ये बात बतलाता नहीं हूँ एहतियातन, और दरो दीवार के शेर देखिएगा कि दरो दीवार के चक्कर में पड़ के रह ना जाऊं, दरो दीवार के चक्कर में पड़ के रह ना जाऊं,
मैं घर कोई भी बनवाता नहीं हूँ एहतियातन। दरो दीवार के चक्कर में पड़कर रह न जाऊं, मैं घर कोई भी बनवाता नहीं हूँ एहतियातन। बहुत शुक्रिया जी। और ये शेर देखिएगा, पता मेरा मुझी से आके अक्सर पूछता है। पता मेरा मुझी से आके अक्सर पूछता है, उदू को घर में दिखलाता नहीं हूँ एहतियातन। पता मेरा मुझी से, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। पता मेरा मुझी से आके अक्सर पूछता है, उदू को घर में दिखलाता नहीं हूँ एहतियातन। और शेर देखिएगा कि न जाने कौन इसका किस तरह मतलब निकाले। न जाने कौन इसका किस तरह मतलब निकाले, मैं गुम रहता हूँ मुस्काता नहीं हूँ एहतियातन। न जाने कौन इसका किस तरह मतलब निकाले, मैं गुम रहता हूँ मुस्काता नहीं हूँ एहतियातन। और मक्ते की जन्नत के कोई पूछे अजीमे बेखबर से जब तो कह दे, कोई पूछे अजीमे बेखबर से जब तो कह दे, तड़प जाता हूँ तड़पाता नहीं हूँ एहतियातन। तड़प जाता हूँ तड़पाता नहीं हूँ एहतियातन, मैं अपनी बात मनवाता नहीं हूँ एहतियातन, किसी को कुछ भी समझाता नहीं हूँ एहतियातन। न जाने फिर कभी लेकर वो आए या ना आए, कोई तोहफा हो ठुकराता नहीं हूँ एहतियातन। बहुत शुक्रिया जी आपकी समाप्त। मतलब मैं अपनी बात मनवाता नहीं हूँ एहतियातन, किसी को कुछ भी समझाता नहीं हूँ एहतियातन। बहुत शुक्रिया आपकी समातों का, बेहद ममनून हूँ, बेहद ममनून। एहतियातन क्या खूबसूरत एहतियातन आपने एहतियातन की गर्दान की है, और एहतियातन आपको हमने रेवड़ियाँ भिजवा दी हैं, और एहतियातन आपको मिल जाएंगी, और उसको खाते वक्त भी एहतियातन को सामने एहतियात से ही खाना पड़ेगा। सिलसिला मर्ज सुखन अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशारा नंबर 241 का आगाज़ हम तलावत कलाम पाक से कर चुके, और उसके बाद नात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारगाह सालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अकीदत एहतराम के साथ हमने पेश की। फिर एक नज़मिया मेरा कलाम मैंने वो शामिल किया। इब्ने अज़ीम फातमी हमारे साथ को होस्ट भी हैं, और आज इस मुशायरे में हमारे नाज़िम भी हैं हमारे साथ, वो अपना कलाम शामिल मुशायरा कर रहे थे। हम आगे बढ़ेंगे अपने इस मुशायरे को लेकर। हमें नूर हसन नूर नेपाली ने नेपाल से ज्वाइन किया, उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। ज़िया बागपति भाई ने हमें बागपति हिंदुस्तान से ज्वाइन किया है, उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम ज़िया भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सादिक अनवर असरी जी, अल्हम्दुलिल्लाह उनका सादिक अनवर असरी मौजूद है, उनका माइक भी डिस्टर्ब है। मैं सादिक अनवर असरी का माइक खोलते हुए दरख्वास्त गुजारूंगा, सादिक भाई आप, सिद्दीक अनवर भाई आप अपना कलाम शामिल मुशायरा कर लें सादिक भाई, ताकि मैं चाहता हूं कि ऐसा ना हो कि आपका इंटरनेट का मामला ख़राब हो जाए और आपसे कलाम से हम महरूम हो जाए। आपसे दरख्वास्त गुजारूँ कि आप अपना कलाम शामिल मुशायरा करें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। जी बहुत बहुत शुक्रिया नसीम साहब, तमाम अहबाब का मैं शुक्रगुजार हूँ। कई दिनों के बाद फिर आप की इस मजलिस में हाजिरी हुई है। आइए मैं बगैर किसी तमहीद के, मैं अपनी एक नज्म, उनवान है ऐ मेरे प्यारे वतन। जी अच्छा सादिक भाई, एक चीज का ख्याल रखिएगा, क्योंकि आपके यहाँ से आवाज रिटर्न आ रही है, हम बोलेंगे तो मामला थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा। आप बिल्कुल गवानी के साथ अपना पढ़ते चले जाइए। जी जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी जी मक्ते का मतले का शेर देखें।
मैं जो कहता हूँ तुम उसको अलल ऐलान लिख देना। मैं जो कहता हूँ तुम उसको अलल ऐलान लिख देना। मैं जो कहता हूँ तुम उसको अलल ऐलान लिख देना। अगर सच जुर्म है तो कत्ल का फरमान लिख देना। अगर सच जुर्म है तो कत्ल का फरमान लिख देना। और ये शेर बतौर खास, किसे है प्यार से प्यारे वतन से देख लो आकर। किसे है प्यार से प्यारे वतन से देख लो आकर। किसे है प्यार इस प्यारे वतन से देख लो आकर। जो है नफरत के ताजिर तुम उन्हें शैतान लिख देना। अगर सच जुर्म है तो कत्ल का फरमान लिख देना। मेरी नजर एक साल पुरानी है और एनआरसी सीए का जो प्रोटेस्ट चल रहा था उन तमाम को जहन में रखे उसी वक्त मैंने ये लिखा था। तो देखें शेर देखें, हमें गद्दार कहते हो जरा तारीख तो पढ़ लो। हमें गद्दार कहते हो जरा तारीख तो पढ़ लो। एक नारा लगाया गया था कि गद्दार को गोली मारो सालों को, इसी तरह का एक नारा उस वक्त लगाया गया था, उसी को देखते हुए मैंने लिखा कि हमें गद्दार कहते हो जरा तारीख तो पढ़ लो। हमें गद्दार कहते हो जरा तारीख तो पढ़ लो। मिले जो मुल्क का दुश्मन उसे हैवान लिख देना। मिले जो मुल्क का दुश्मन उसे हैवान लिख देना। और ये शेर, वतन की शान की खातिर अगर लड़ना हिमाकत है। वतन की शान की खातिर अगर लड़ना हिमाकत है तो ऐ जालिम हुकूमत तुम मुझे नादान लिख देना। तो ऐ जालिम हुकूमत तुम मुझे नादान लिख देना। और ये शेर, वतन की सरजमी को हम
निसी चाहे लहू देकर वतन की सरजमी को हम निसी चाहे लहू देकर वतन की सरजमी को हम निसी चाहे लहू देकर जरूरत फिर पड़ी तो हो गे हम कुर्बान लिख देना जरूरत फिर पड़ी तो हो गे हम कुर्बान लिख देना। और ये शेर, यहीं पैदा हुए हैं हम यहीं पर हमको मरना है यहीं पैदा हुए हैं हम यहीं पर हमको मरना है है हिंदी हम हमारी बस यही ने लिख देना है हिंदी हम हमारी बस यही पहचान लिख देना। और ये मक्ते का शेर, इजाजत तुझको देता हूँ मेरी मैयत पे ऐ अनवर इजाजत तुमको देता हूँ मेरी मैयत पे ऐ अनवर इजाजत तुझे को देता हूँ मेरी मैयत पे ऐ अनवर लहू से मेरी पेशानी पे हिंदुस्तान लिख देना मैं जो कहता हूँ तुम उसको अलल एलान लिख देना। शुक्रिया बाप, जज़ाकुमुल्लाह खैर, वसल जज़ा। बहुत खूब, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत उम्दा सादिक अनवर नजर कर रहे थे। और अब हम चलेंगे नूर हसन नूर नेपाली की तरफ, नेपाली की तरफ उनसे मुल्तमिश है कि वो अपना कलाम हमारी समातों की मदद करें। जनाब नूर हसन, जनाब नेपाली। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. بہت بہت شکریہ آپ تمام بزرگان دین کا، خصوصیت کے ساتھ ہمارے ناظم صاحب نسیم شیخ صاحب کا. اللہ رب العالمین آپ سب کو لمبی عمر دے اور اسی طریقے سے اردو ادب کی خدمت کرتے رہنے اور اس کو قبول اللہ رب العالمین فرمائے اور خدمت کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں ایک قطعہ جو ہے ترنم میں پڑھتا ہوں اور پھر ایک چھوٹی سی غزل انشاءاللہ آپ لوگوں کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے کر. جی جی عطا کیجیے. لڑنے کی بات کرنا لڑانے کی بات کر لڑنے کی بات کہنا لڑانے کی بات کردار اپنے خود ہی سجانے کی بات کیوں ڈھونڈتے ہو عیب کسی اور میں نور کیوں ڈھونڈتے ہو عیب کسی اور میں نور
अपनी ही लफ्जों को मिटाने की बात कह, अपनी ही लफ्जों को मिटाने की बात कह। बहुत बहुत शुक्रिया। मुल्के हिंदुस्तान के तनाजुर में एक छोटी सी गजल है, मतलब है कि जिंदगी दुख सुख की है, घबराएं क्या। जिंदगी, चूंकि हमारे सादिक अनवर भाई ने मुल्के हिंदुस्तान के हालात पर वो नज़म पढ़ी है, तो मेरे ज़हन में भी यही बात आई है कि मैं जो कुछ लिखा हूँ उसको आप लोगों के खूबसूरत समातों के हवाले कर दूं ताकि हमारी इस्लाह भी हो जाए। तो जिंदगी जी नूर भाई, बहुत ही अच्छा, और यकीनन दोस्त अपनी अपनी मोहब्बतों का इजहार कर रहे हैं। हम इस वक्त एक दुनिया उर्दू के एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर हैं जहां हम अपने अपने दिल की अपने अपने जज्बात की तर्जुमानी करते हैं, और इंशाल्लाह हम करते रहेंगे, क्योंकि हमारा जो दीन है वो हमें अमन और मोहब्बत सिखाता है, और यकीनन इस मोहब्बत के परचम को हम बुलंद करते हुए सरहदें मिटाकर एक दूसरे से मोहब्बतों का इजहार कर रहे हैं। और हमारा जो ये अदब है, अदब का तकाजा भी यही है, और बहुत खूबसूरत दोस्तों ने अशआर अपने जज्बा हुब्बुल वतनी से हमारी सबकी समातों की नज़र की। यकीनन ये दोस्त बहुत काबिल फ़ख्र है, काबिल हमारे लिए बहुत मोहतरम है, और इनके कलाम में जो इनकी चाशनी है, इनकी मोहब्बत है, हम उस मोहब्बत को यकीनन सलाम पेश करते हैं। मैं नूर हसन नूर खूबसूरत गज़ल समात कीजिए जी नूर जी। मतलब है सादिक भाई खुसूसी तवज्जो, जिंदगी दुख सुख की है घबराएं क्या। जिंदगी दुख सुख की है घबराएं क्या, वो डराते हैं तो हम डर जाएं क्या। वो डराते हैं तो हम डर जाएं क्या, और है मोहब्बत मुल्क से कितनी हमें। है मोहब्बत, है मोहब्बत मुल्क से कितनी हमें, जान दे के इस पे हम दिखलाएं क्या। क्या कहने, बहुत अच्छे नूर, बहुत अच्छे, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। है मोहब्बत मुल्क से कितनी हमें, जान दे के इस पे हम दिखलाएं क्या, और तू अगर तीर है हम तलवार हैं। तू अगर तीर है हम तलवार हैं, सह के तेरे जुल्म को मर जाएं क्या। तू अगर सह है तीर हम तलवार हैं, तू अगर है तीर हम तलवार हैं, जी जी, तू अगर है तीर हम तलवार हैं, सह के तेरे जुल्म को मर जाएं क्या। और मिसले गुलदस्ता रहेंगे हम यहाँ, बहुत आला, मिथले गुलदस्ता रहेंगे हम यहाँ, पिछली कुछ तारीख भी बतलाएं क्या। क्या कहने, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मिसले गुलदस्ता रहेंगे हम यहाँ, पिछली कुछ तारीख भी बतलाएं क्या, और हैं कई सदियों से इसके साथ हम, हैं कई सदियों से इसके साथ हम, ना समझ को बात ये समझाएं क्या। क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, ना समझ बात ये समझाएं क्या, और बेशतर यादें हमारी हैं यहाँ, बेशतर यादें हमारी हैं यहाँ, और भी एक ताज फिर बनवाएं क्या। और भी एक ताज फिर बनवाएं क्या। और मकता का शेर, मिल के रहना नूर इस अकलीम में, मिल के रहना नूर इस अकलीम में, जी खिरद हो तुम तो हम मनवाएं क्या। आहा।
जी खैरत हो, तुम तो हम मनवाएं क्या, नूर हसन नूर, खूबसूरत आपकी मोहब्बत, अपनी यकीनन दिल की आवाज़ हमारी समातों की नज़र कर रहे थे और इस दौरान नेट रुका और चल गया। बहरहाल हमने गज़ल समात कर ली नूर हसन नूर नेपाल से, और इस वक्त हालिया कर्नाटक हिंदुस्तान में मुकीम है, और खूबसूरत उर्दू का ये हमारे अपनी जानिब से। नसीम भाई का नेट का कुछ नेट का मसला है, तो बहरहाल हम मुशायरे को मौजे सुखन अदबी फोरम के तहत जारी तवातुर के साथ और तसलसुल के साथ इस ऑनलाइन मुशायरा नंबर 241 को हम जारी रखते हुए निगार बानो नाज की तरफ चलते हैं और उनसे मुल्तमिस हैं कि वो अपना कलाम हमारी समातों की नजर करें। निगार बानो नास के सभी लोगों को मेरा मौतब सलाम करती हूं, और आज एक गीत का हाजिर नहीं वो आप लोगों की नजर करती हूं। मैं तरन्नुम से ही पढ़ूं क्योंकि गीत तरन्नुम से ही अच्छा लगता है, तो आप लोगों की इजाजत है तो मैं गीत का आगाज करूं। जी जी अता कीजिए। की मुंतजर है ये तन्हाइयां, मेरी अंगनाइयां मेरी अंगड़ाइयां, आपकी मुंतजर है तन्हाइयां मेरी अंगनाइयां मेरी अंगड़ाइयां, आपकी मुंतजर है ये तन्हाइयां मेरी अंगनाइयां मेरी अंगड़ाइयां, आपकी मुंतजर है गोरे हाथों मेहंदी लगा दीजिए, देखिए मुझको दुल्हन बना दीजिए, गोरे हाथों में मेहंदी लगा दीजिए, देखिए मुझको दुल्हन बना दीजिए, जाने कब लेके आए वो शहनाइयां, आपकी मुंतजर है ये तन्हाइयां मेरी अंगनाइयां मेरी अंगड़ाइयां, जिंदगी मुस्कुराती है कब आओगे, ये जवानी बुलाती है कब आओगे, जिंदगी मुस्कुराती कब आओगे, ये जवानी बुलाती है कब आओगे, धड़कने आहटी दिल की गहराइयां, आपकी मुंतजर है ये तन्हाइयां मेरी अंगनाइयां मेरी अंगड़ाइयां, मेरे हो तो अब चूमिए रात भर चांदनी रात में झूमिए रात भर, मेरे हो तो अब चूमिए रात भर चांदनी रात में झूमिए रात भर, रात भर सिलसिला मुनकता हुआ, सिलसिला मुनकता हुआ। निगार नाज निसाई लहजे की गज़ल हमारी समातों की नज़र कर रही थी, और यकीनन निगार नाज अपना कलाम हमारी समातों की नज़र कर रही थी और हम उन्हें समात कर रहे थे। बहुत सी ऐसी गज़लें होती हैं जो निसाई लहजे की तर्जुमान बन जाती हैं, और उस उन गज़लों में कुछ अशआर ऐसे भी आ जाते हैं जो नहीं आने चाहिए, मगर हर किसी अपना अपना इख्तियार हासिल है, वो अपने तौर से गज़ल जो है हमारी समातों की नज़र कर देता है, मगर ये चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि वो शेर में
क्या कह रहा है, इस बात का एक शायर को कम से कम ख्याल रखना चाहिए, मेरे अपने नुकसान नज़र से। लिहाजा इस सिलसिले में निगार नाज़ बानो की ये ताल्लुक़ हमारा रिश्ता और जो सिलसिला है इंटरनेट का वो मुनक़ता हुआ, क्योंकि कुछ हमारी अपने भी एक हमने मेयार यहाँ बनाया हुआ है, मेयार सेट किया हुआ है, उस मेयार को भी हम अलहूज़ ख़ातिर रखते हैं और कोशिश करते हैं कि हम अपनी शायरी से, अपने इस लफ्ज़ों से हम हक अदा कर सकें, क्योंकि हमारे साथ हमने यहाँ एक अदब और आदाब का एक माहौल बनाया हुआ है। हम यहाँ कोशिश करते हैं कि एक दूसरे की हम बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और एहतराम करते रहें, इसीलिए हम अपनी बहनों को बहुत मान और सम्मान देते हैं। हम जितने भी दोस्त हैं यहाँ, हम अपने तौर के ऊपर एक दूसरे की बहुत ज़्यादा कदर करते हैं, बहुत इज़्ज़त करते हैं, बहुत रेस्पेक्ट एक दूसरे की करते हैं, और इसी वजह से हमने एक ऐसी दुनिया उर्दू का हमने अपने तौर पर एक नक्शा बनाया है जिसमें कोई सरहदें नहीं हैं, कोई इसमें नहीं है, मगर फिर भी हम ये कोशिश करते हैं कि हम एक मेयार को बरकरार रखते हुए अपनी गज़ल को, अपनी शायरी के अंदर हम एक ऐसे मेयार को बरकरार रखें जो हमारे होने का एहसास दुनिया उर्दू को दिला सके। हम अल्लाह तबारक तआला ने हमें कलम दिया है, इस कलम में बहुत ताकत है, हम कोशिश करते हैं कि हम अपने कलम का हक अदा कर सकें, तो लिहाजा हमें भी ये सोचना चाहिए, अहबाब को भी ये सोचना चाहिए कि वो यहाँ ऐसे गज़लें पेश करें जिससे एक मस्बत पैगाम दुनिया उर्दू तक जाए, और यकीनन हम अपनी कोशिशें कर रहे हैं। ज़िया बागपती भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, इब्न अज़ीम फ़ातमी हमारे साथ मौजूद हैं, नज़र फ़ातमी भी मेरे साथ मौजूद हैं, शुजाउज़्ज़मा ख़ान शाद ने हमें ज्वाइन किया है, शुजाउज़्ज़मा ख़ान शाद को भी हम खुश आमदीद कहते हैं, और यकीनन शुजाउज़्ज़मा शाद हमारे बहुत मोहब्बत करने वाले दोस्त हैं। फरीद आलम से सादिक अनवर असरी खूबसूरत गज़ल हमारी समातों की नज़र की निकल आरा हमारे साथ मौजूद है पूना से, और सिलसिला हमारा चल रहा है। मैं चाहूँगा कि नज़र फ़ातमी हमारे साथ मौजूद हैं, और नज़र फ़ातमी मेरे से रुख्सत भी होना चाहते हैं क्योंकि मैंने इनको अमानतें देने के लिए बुलवाया था। तो ये शुजा भाई आपकी भी आज आप आए थे, आपने मुझे सुबह बताया नहीं तो मैं जो है आपकी अमानत आप तक भिजवा देता। एहसान इलाही एहसान भाई ने मोहब्बतों से रेवड़ियाँ भेजी हैं आप तमाम अहबाब के लिए, इब्न अज़ीम फ़ातमी के लिए, शुजाउज़्ज़मा ख़ान शाद के लिए, मेरे लिए, नज़र फ़ातमी, शाहिदा उरूज और फरीदा आलम फ़हमी के लिए। 6 पैकेट मुझ तक आए हैं और मेरी कोशिश है कि मैं उन्हें पहुंचा दूं, और ये एहसान इलाही एहसान भी हमारे साथ मौजूद है। वेरी काइंड ऑफ हिम, बहुत बहुत एहसान भाई आपकी जानिब से मिली हुई रेवड़ियां जो है इब्ने अज़ीम फ़ातमी की और नज़र फ़ातमी की, मैंने इनके नज़र भाई के हवाले कर दिए हैं 2 डब्बे, वो एक नज़र भाई का और एक इब्ने अज़ीम फ़ातमी का, मैं गवाह बना के यहाँ कह रहा हूँ कि लोग कहीं ये ना समझे कि नसीम भाई जो है वो अमानतदार नहीं है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अमानतदार हूँ, मैं अमानत पहुँचाता हूँ। अल्लाह का शुक्र है आपके बिल्कुल सामने मौजूद हूँ, और थर्मामीटर तोड़ बुखार था मुझे कल, और अल्लाह ताला ने करम किया मुझ पर और बहुत रहम किया, अल्हम्दुलिल्लाह रात से मुझे बुखार नहीं है और इस वक्त भी पसीने आ रहे हैं सर्दी में, और जी और सिलसिला हम अपने मुशायरे का आगे बढ़ाते हैं। नज़र फ़ातमी मेरे साथ मौजूद है, मैं चाहूँगा कि हम नज़र फ़ातमी से कलाम समाप्त कर लें, फिर नज़र फ़ातमी को मैं रेवड़ियाँ देकर इब्न अज़ीम फ़ातमी की जानिब भेज दूंगा ताकि उन तक पहुँचाते हुए वो घर की तरफ निकल जाए। जी नज़र फ़ातमी यहाँ भेजिए, यहाँ ही भेजिएगा ऑनलाइन कुछ देश के अंदर आप खुद देख लें देश में क्या होता है। जी बड़की साहब आपको भेजना, आपको भेजने का तरीका यह है कि मेरा वीजा भेज दें तो मैं खुद लेके आ जाऊंगा। आप इत्मीनान रहिए, आपकी अमानत वहां तक पहुंच जाएगी जहां पहुंचाने के लिए कहा है। चिकन मेहरबानी मानो, शुक्रिया, कोई बात नहीं, मेरी बड़ी खुशी है। एहसान साहब, बरकी साहब, शुजा और बागपति भाई और दीगर सिद्दीक साहब, आपकी समातों के लिए एक गजल के चंद अशआर। बज़ाहिर ज़ीस्त तूफ़ानी नहीं है, बज़ाहिर ज़ीस्त
तूफानी नहीं है बज़ाहिर ज़िस्त तूफानी नहीं है बड़ी मुश्किल है आसानी नहीं है बड़ी मुश्किल है आसानी नहीं है। अब नसीम भाई तो नहीं है लेकिन बहरहाल इब्ने अजीम भी रुख्सत हैं एहसान भाई की समाअत के लिए कि तेरी तेरी महफिल में हम आ तो गए हैं। फातिमा भाई तेरी महफिल में हम आ तो गए हैं तेरी महफिल में हम आ तो गए हैं मगर कम दिल की वीरानी नहीं बहुत खूब बहुत खूब मगर कम दिल की वीरा क्या कहने वाह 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 नहीं तेरी महफिल में हम आ तो गए हैं मगर कम दिल की वीरानी नहीं है। और खास तौर से देखिए कि मैं इस दुनिया का दीवाना हूँ लेकिन मैं इस दुनिया का दीवाना हूँ लेकिन ये दुनिया मेरी दीवानी नहीं है ये दुनिया मेरी दीवानी नहीं है। और बर्फी भाई जरा देखिए कि परेशान आप क्यों मेरे लिए हैं परेशान आप क्यों मेरे लिए हैं मुझे कोई परेशानी नहीं है मुझे कोई परेशानी नहीं है। और किसी तूफान का मैं मुंतजिर हूँ किसी तूफान का मैं मुंतजिर हूँ समंदर में वो तुग्यानी नहीं है समंदर में वो तुग्यानी नहीं है। और शायद देखिए खास तौर से ये शेर के खिरद मातम कुना है तुझ पे नासे क्या बात खिरद मातम कुना है तुझ पे नासे जमी बंजर है बारानी नहीं है बंजर खिरद मातम कुना है तुझ पे नासे जमी बंजर है बारानी नहीं है। और एक ये शेर देखिएगा सवाले वसल पे मुस्कान भरना बर्की भाई
सवाले वसल पे मुस्कान भरना तेरे होंठों की अरजानी नहीं है, तेरे होंठों की अरजानी नहीं है। वाह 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 वाह। अभी शबनम गुलों से है गुरेजां, अभी शबनम गुलों से है गुरेजां, किसी की कोई मनमानी नहीं है, किसी की कोई मनमानी नहीं है। और मक्ते की जहमत है कि नजर बहता है नजर बहता है आँखों से लहू अब, नजर बहता है आँखों से लहू अब, तेरी आँखों में अब पानी नहीं है, तेरी आँखों में अब पानी नहीं है। बड़ी मुश्किल है आसानी नहीं है, बज़ाहिर दीस्त तूफानी नहीं है। आपकी समातों का बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। बहुत खूब नज़र फातमी, खूबसूरत कलाम हमारी समातों की नज़र कर रहे थे, और यकीन नज़र भाई हमारे साथ बहुत मोहब्बतों से रहते हैं, मौज सुखन का हिस्सा। इस दौरान अमीर फना चमोगा ने कर्नाटक से ज्वाइन किया, उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम फना भाई, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नज़ीम भाई तबीयत कैसी है? अल्लाह का शुक्र है, मालिक का एहसान है, अल्लाह तबारक ताला ने सेहत अता की और तंदुरुस्त हूँ, तवाना हूँ। आपकी मोहब्बतें और दुआओं का बहुत शुक्रिया। सिलसिला हम चलाते हैं मौज सुखन अदबी फोरम के ज़ेर एहतमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 हम लिए हुए अपने आगे की जानिब बढ़ रहे हैं। हमारे साथ फरीदा आलम फहमी कराची से मौजूद हैं, डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी दहली हिंदुस्तान से मौजूद हैं, और ज़िया बागपति भाई बागपति हिंदुस्तान से, फना शिमोगा कर्नाटक हिंदुस्तान से मौजूद हैं, प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान चकवाल से मौजूद हैं, और शुजाउज़्ज़मा खान शुजा और इबन अजीम फातमी फरीदा आलम फहमी कराची से मौजूद हैं। मैं आपका मेज़बान नसीम शेख आपके सामने आपसे हम कलाम हूँ। यकीनन सिलसिला हमारा चल रहा है, और अब हम फरीदा आलम फहमी की जानिब बढ़ेंगे और उनसे दरख्वास्त गुजारेंगे अपना कलाम शामिल मुशायरा करें, उसके बाद डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी को हम समाप्त करेंगे, फना शमोगा को समाप्त करेंगे, ज़िया बागपति को समाप्त करेंगे, शुजाउज़्ज़मा खान शुजा को समाप्त करेंगे, प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान को समाप्त करेंगे, मैं भी अपना कलाम नज़र सामईन करूँगा। फरीदा आलम फहमी से दरख्वास्त गुजारूँ कि अपना कलाम शामिल मुशायरा करें। जी बहुत शुक्रिया नसीम भाई, एक गजल का मतला है, देखिएगा आप सबकी इजाजत से। अच्छा। दिल से पहले उसे निकालूंगी, दिल से पहले उसे निकालूंगी, वहशत दिल को फिर संभालूंगी। वाह वाह, शुक्रिया शुक्रिया। इश्क की राह पर यकीन है मेरा, जिंदगी के निशान पर, इश्क की राह पर यकीन है मेरा, जिंदगी के निशान पालूंगा। जी जिंदगी के निशान पालूंगी, मुझको मालूम है अगर चाहूं, मुझको मालूम है अगर चाहूं, रूह से जिस्म को बचा लूंगी,
क्या कहने, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश। मुझको मालूम है अगर चाहूं मुंह से जिस्म को बचा लूंगी, क्या कहने पापा जोला हूं मैं मगर सच है, पापा जोला हूं मैं मगर सच है। दश्त गुलजार मैं बना लूंगी, दोबारा आता कीजिए, दोबारा आता कीजिए, पहुंचा नहीं कट गया मेरे पास आते आते। क्या हौसला पापा जोला, नेट में मसला है, पापा जोला हूँ मैं मगर सच है, दश्त गुलजार मैं बना लूंगी, क्या कहने दश्त गुलजार मैं बना लूंगी, वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने क्या कहने, फरीदा आलम जिंदाबाद जिंदाबाद, पापा जोला हूँ मैं मगर सच है, दश्त गुलजार मैं बना लूंगी, है ये कारे जिया मगर ए दिल, है ये कारे जिया मगर ए दिल, तुझको हर हाल में संभालूंगी, हाय तुझको हर हाल में संभालूंगी, क्या कहने क्या कहने क्या कहने भाई फरीदा जी, वाह वाह वाह, पूरी जिंदगी का आपकी अक्स इस शेर में आ गया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, दोबारा आता कीजिए, वाह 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 वाह, है ये कारे ज़िया मगर है दिल, बहुत शुक्रिया, है ये कारे ज़िया मगर है दिल, तुझको हर हाल में संभालूंगी, क्या कहने क्या कहने क्या कहने, सोख्ता तन से आबला पाई, क्या मिसरा है भाई, वाह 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 वाह, क्या एक से बढ़कर एक शेर आ रहा है फरीदा आलम, वाह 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 वाह, वाजिश, सोख्ता तन से आबला पाई, सोख्ता तन से आबला पाई, हमेशा मंजिलों पे पालूंगी, क्या कहें, वाह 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 वाह, दोबारा आता कीजिए भाई, क्या मुरस्सा गजल, वाह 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 वाह, सोख्ता तन से आबला पाई, हाँ निशा मंजिलों के पालूंगी, मक्ते की जहमत, बीते लम्हात पुर खतर फहमी, बीते लम्हात पुर खतर फहमी, पीछा उन सब से मैं छुड़ा लूंगी, क्या कहने क्या कहने क्या कहने, पीछा उन सब से मैं, बहुत शुक्रिया आप एहसान भाई, बहुत शुक्रिया नसीम साहब, दिल से पहले उसे निकालूंगी, वहशत दिल को फिर संभालूंगी, अरे वाह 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 वाह, क्या उम्दा मतलब भाई, भरपूर मतलब, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह, दिल से पहले उसे निकालूंगी, मतलब ताल्लुकता बहुत अच्छी गजल है, बहुत शुक्रिया नवाजिश भाई, दिल से पहले उसे निकालूंगी, वहशत दिल को फिर संभालूंगी, आपकी समातों का बहुत बहुत शुक्रिया, हौसला अफजाई का बहुत बहुत शुक्रिया, क्या कहने फरीदा आलम फहमी, और यकीनन हमें, मुझे बड़ी खुशी होती है जब बाहिम्मत हमारी कोई बहन बाहिम्मत अंदाज के साथ और हिम्मतों की तर्जुमानी करते हुए अपनी शेर में उन हिम्मतों को परोती है, तो दिल चाहता है उसे सलाम पेश करें, और आज फरीदा आलम फहमी माशाल्लाह शायरी में हमारी बाजी बनती जा रही है, मतलब फरीदा आलम फहमी, ये क्या बात कर दी आपने, आप सबसे सीखती हूँ मैं, देखे हर रोज कुछ ना कुछ सीखता है, नहीं नहीं ये क्या बात कर दी आपने भाई, मैं नसीम भाई आपका मसला हल कर देता हूँ, सीखती आप नसीम भाई से हैं, उनका पटो जो हम में आता है तो वो भी आपको मुंतकिल हो जाता है, मेहरबानी है आपको, कितनी हौसला अफजाई करते हैं, मैं यकीन करें डॉक्टर साहब मैं आप सबके सामने कह रहा हूँ, मेरा जो सर खपता है ना दो दो ढाई ढाई घंटे एक मिसरे के ऊपर हैं, और जिस तरह से मुझसे औजान के ऊपर और मिसरे की बुनत के ऊपर फरीदा आलम फहमी बहस करती हैं, और मैं समझाने की बताने की और दिखाने की और घुमाने की कोशिश करता हूँ, वो मैं जानता हूँ,
और फरीद आलम फहमी यहाँ कह रही है कि हम जो हैं वो सही है भाई, सही है, कभी गिराते मरे कभी के दिन बड़े, और हंसते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, खेल खिलाते रहो। मैं अजराए मजाक ये बात कर रहा था। बहरहाल फरीद आलम फहमी एक बहुत ही उम्दा शायरा, बहुत खूबसूरत इंसान, और एक एक दुनिया देखी हुई, एक तरबियत याफ्ता जिसको कहते हैं, पढ़ी लिखी और एक हकीकत पसंद इंसान हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं इनकी दिल की नज़र से दिल से कदर करता हूं, और यकीनन ऐसे जो ऐसे इंसान जिन्होंने दुनिया देखी हो, दुनिया को खंगाला हो, और ऊंच नीच से वाकिफ़ हो, हिम्मतों की तर्जुमानी करते हुए अपनी जो एक सलाहियत है जो अल्लाह ताला ने इन्हें बख्शी है, जो इनका इल्म है, जो इनका तजुर्बा है, उसको जब वो बिल्कुल कलम में पिरो कर जब किरदार पे उतारती हैं तो बहुत से हकाइक को इस तरह बयान कर देती हैं जैसे पढ़ने देख सुनने वाला ये समझता है बहुत आसान बात है, मगर वो बहुत बड़ी बात को एक किरदार पर उतार देती हैं। ये इनका खासा है। क्या खूबसूरत शेर उन्होंने कहा कि पाप जोला वाला, क्या उम्दा शेर पढ़ा है, और क्या खूबसूरत एक तर्जुमानी कर रहा है हिम्मतों की। बहुत खूब फरीद आलम फहमी, सलामत रहे। हमें ज्वाइन किया है सबिया सुंबुल ने, सबिया सुंबुल को भी हम खुशामदीद कहते हैं। और अब हम चलते हैं दिल्ली हिंदुस्तान, जहां डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी हमारे दरमियान मौजूद हैं। बहुत खूबसूरत इंसान, मोहब्बत करने वाले, मैं इन्हें मोहब्बतों का इस्तारा कहते हुए ज़रा बराबर भी नहीं चुकता। डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी हमारे दरमियान मौजूद हैं। यकीनन डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी हमें हौसला भी देते हैं, और हमारी तवानाई भी आपकी मोहब्बतें हमारे लिए बहुत कीमती हैं। डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी से दरख्वास्त गुजारूँ के कलाम नजर सामने बरके नवाजे का शुक्रिया। कदर तुम्हारा था मैं इस कर्बे मुसलसल से नहीं कोई मफर भी, इस कर्बे मुसलसल से नहीं कोई मफर भी, घुट घुट के शबे हिजर में जाता नहीं मर भी, घुट घुट के शबे हिजर में जाता नहीं मर भी, इस कर्बे मुसलसल से नहीं कोई मफर भी, घुट घुट के शबे हिजर में जाता नहीं मर भी, कहता है कि आया था मेरे खाने दिल में, कहता है कि आया था मेरे खाने दिल में, जाने की नदी जिसने मुझे कोई खबर भी, जाने की नदी जिसने मुझे कोई खबर भी, बाजारे सुखन में है तरन्नम के खरीदार, बाजारे सुखन में है तरन्नम के खरीदार, अब तहत में बेकार है एजाज हुनर भी, अब तहत में बेकार है एजाज हुनर भी, ये तर्क ताल्लुक का नतीजा है कि जिससे, ये तर्क ताल्लुक का नतीजा है कि जिससे जिससे एक शिद्दत जज्बात इधर भी है उधर भी, ये तर्क ताल्लुक का नतीजा है कि जिससे एक शिद्दत जज्बात इधर भी है उधर भी, अब सीना सिपर हूँ तेरे मद्द मुकाबिल, अब सीना सिपर हूँ मैं तेरे मद्द मुकाबिल, हो जाए न ये कुन तेरा तेरे नजर भी, हो जाए न ये कुन तेरा तेरे नजर भी, दुनिया भी सलामत रहे उखबा भी सलामत, दुनिया भी सलामत रहे उखबा भी सलामत, दरकार है दोनों के लिए दादे सफर भी, दरकार है दोनों के लिए दुनिया भी सलामत रहे, शुक्रिया, दुनिया भी सलामत रहे उखबा भी सलामत, दरकार है दोनों के लिए दादे सफर भी, कुछ साथ न जाए जा बजुल नामे आमार, कुछ साथ न जाए जा बजुल नामे आमार, बेसूद है तेरे लिए ये लालो गुहर भी, बेसूद है तेरे लिए ये लालो गुहर भी, जीने नहीं देगी तुझे मजलूम की आहें, जीने नहीं देगी तुझे मजलूम की आहें, क्या दिल में नहीं है तेरे अल्लाह का डर भी, क्या दिल में नहीं है तेरे अल्लाह का डर भी, तू तोड़ खुशी से इसे पर इतना समझ ले, तू तोड़ खुशी से इसे पर इतना समझ ले, दिल बंदे मोमिन का है अल्लाह का घर भी, दिल बंदे मोमिन का है अल्लाह का घर भी, है मसलहत अंदेश हूँ अपने की पराए, है मसलहत अंदेश हूँ अपने की पराए, कुछ काम ना आएगा तेरा नूर नजर भी, कुछ काम ना आएगा तेरा नूर नजर भी, आए
आया था अकेला जो वो जाएगा अकेला, आया था अकेला जो वो जाएगा अकेला, रह जाएगा दुनिया ही में दरदार का दर भी, रह जाएगा दुनिया ही में दरदार का दर भी, बर्की के नशेमन को जला शौक से लेकिन, बर्की के नशेमन को जला शौक से लेकिन, तूफान हवादिस की हदद में तेरा घर भी, तूफान हवादिस की हदद में तेरा घर भी, बर्की के नशेमन को जला शौक से लेकिन, तूफान हवादिस की हदद में तेरा घर भी, इस कर्बे मुसलसल नहीं कोई मफर भी, घुट घुट के शबे हिजर में जाता नहीं मर भी। क्या कहने डॉक्टर अहमद अली बर्की अजमी दैनिक हिंदुस्तान से अपना कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे। मौजूद सुखन अदबी फोरम के मुशायरा नंबर 241 में हमें यूसुफ जमाल ने भी ज्वाइन किया है रोहड़ी सुबह सिंध से, उन्हें भी खुश आमदीद कहते हैं। सभी असम्बुल हमारे साथ बहुत शुक्रिया मौजूद है, बापति मौजूद है, एहसान मौजूद मौजूद है, फरीदा आलम फहमी मौजूद है, इब्ने अजीम फातमी मौजूद है, मैं आपका मेज़बान नसीम शेख आपके सामने मौजूद हूँ। चंद अशार अपने पेश करूँगा और फिर हम फनाशे मौका की जानब बढ़ेंगे। और मतलब देखिए बर्की भाई, जिया भाई, खास तौर पर मैं अपने उन दोस्तों की नज़र करना चाहता हूँ और अपने उन अहबाब की नज़र करना चाहता हूँ, और यकीनन ये मेरी मोहब्बतें हैं और ये शुक्राना है मेरा, और मैं जो है ये क्योंकि मेरे शहर सुखन के जो हमारे साथी हैं, मैं उन तमाम की नज़र करना चाहता हूँ। और देखिएगा कि कद काट नाम शोहरत और रुतबा दिया मुझे, आवाज रिटर्न आ रही थी कहीं से, वो फरीद आलम फहमी के माइक से आ रही थी। देखिएगा मतलब के फना भाई, कद काट जी बताओ, कद काट नाम शोहरत और रुतबा दिया मुझे, नजर भाई जी भाई, कद काट नाम शोहरत और रुतबा दिया मुझे, शहरे सुखन की खैर हो क्या क्या दिया मुझे, बहुत खूब, कद काट नाम शोहरत और रुतबा दिया मुझे, शहरे सुखन की खैर हो क्या क्या दिया मुझे, किस तौर जिंदगी को जिया जाए बाखुदा, हाय हाय, किस तौर जिंदगी को जिया जाए बाखुदा, गर्दे सफर हयात ने समझा दिया मुझे, बहुत खूब, गर्दे सफर कहते नसीम भाई, गर्दे सफर हयात ने समझा दिया किस तौर जिंदगी को जिया जाए बाखुदा, सफर हयात ने समझा दिया मुझे। और शेर देखिएगा कि बैठा हुआ था जोड़ के मैं तुझसे सिलसिला, नजर भाई बैठा हुआ था जोड़ के मैं तुझसे सिलसिला, दिखला के जलवा किस लिए चौंका दिया मुझे, दिखला के जलवा किस लिए, शुजा भाई दिखला के जलवा किस लिए चौंका दिया मुझे, अल्लाह मेरी सोचों की बरहम मिजाजियां, अल्लाह मेरी सोचों की बरहम मिजाजियां, इन कागजों से इन कागजों पे मुझसे ही उलझा दिया मुझे, अरे बाबा क्या बात है, इन कागजों पे अल्लाह पे बड़ा, अल्लाह मेरी सोचों की बरहम मिजाजियां, इन कागजों पे मुझसे ही लड़वा दिया मुझे, इन कागजों पे मुझसे ही दिया मुझे, अल्लाह मेरी सोचों की बरहम मिजाजियां, इन कागजों पे मुझसे ही लड़वा दिया मुझे। और शेर देखिएगा शुजा भाई के, पहले तो चाक पर मुझे चक्कर दिए हजार, मिश्रा बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह, पहले तो चाक पर मुझे चक्कर दिए हजार, फिर जिंदगी के नाम का धोखा दिया मुझे, क्या कहने, वाह वाह वाह,
पहले तो चाक पर मुझे चक्कर दिए हजार, फिर जिंदगी के नाम का धोखा दिया मुझे, और शेर यकीन कीजिएगा मैं बहुत दिल से पढ़ रहा हूँ ये शेर, और मैं समझता हूँ, मैं मेरी ख्वाहिश है कि हर कोई जो है वो शेर कहे और उसके नसीब में ये चीज हो जो मैं पढ़ रहा हूँ, देखिएगा। बाबा को जैसा तूने दिया रब्बे कायनात, बाबा को जैसा, बाबा को जैसा तूने दिया रब्बे कायनात, सद शुक्र वैसा हू बहु बेटा दिया मुझे। क्या बात है, वाह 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 वाह, बाबा को जैसा तूने दिया रब्बे कायनात, सद शुक्र, सद शुक्र वैसा हू बहु बेटा दिया मुझे, बेटा तारीफ की अपनी भाई, वाह वाह वाह। नजर भाई, नजर भाई कह रहे हैं बिटवीन द लाइन अपनी तारीफ कर दी, मैं तो शुक्र अदा कर रहा हूँ अल्लाह का, मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ कि, और बाबा को जैसा तूने दिया, बाबा को जैसा तूने दिया रब्बे कायनात, सद शुक्र वैसा हू बहु बेटा दिया मुझे, और मैं तुझको ढूंढ लूंगा, तुझे इल्म था तभी, मैं तुझको ढूंढ लूंगा, तुझे इल्म था तभी, हाथों की इन लकीरों में उलझा दिया मुझे। क्या बात है, वाह वाह वाह, हाथों की इन लकीरों में उलझा दिया मुझे। और रिया भाई मिस्रे की बुनत देखिएगा, सबिया सुंबुल, सबिया सुंबुल, फरीदा आलम फहमी, मिस्रे की ये बुनत देखिएगा, और मैं किस कोशिश की है मैंने कि क्या करने की, शुजा भाई देखिएगा, सोचों की नाल जोड़ के इस दिल की नाल से, सोचों की नाल जोड़ के इस दिल की नाल से, सोचों की नाल जोड़ के इस दिल की नाल से, मेरे ही शौके खून में नहला दिया मुझे, मेरे ही शौके खून में नहला दिया मुझे, सोचों की नाल जोड़ के इस दिल की नाल से, मेरे ही शौके खून में नहला दिया मुझे, और मैंने तो अपने आप को, मैंने तो अपने आप को, मैंने तो अपने आप को बस रास्ता दिया, मैंने तो अपने आप को बस रास्ता दिया, गर्दे सफर ने हाय रे भटका दिया मुझे, सफर ने हाय रे भटका दिया मुझे, मैंने तो अपने आप को बस रास्ता दिया, गर्दे सफर ने हाय रे भटका दिया मुझे, भटका दिया मुझे, गर्दे सफर ने हाय रे भटका दिया मुझे। और जिया भाई शेर देखिएगा, देखिएगा कि पहना था तेरे इश्क में, पहना था तेरे इश्क में अहराम मुखलिसी, पहना था तेरे इश्क में अहराम मुखलिसी, मुझे नसीमी बख्श के तड़पा दिया मुझे, तड़पा दिया मुझे, क्या बात है, मुझे नसीमी, पहना था तेरे इश्क में अहराम मुखलिसी, पहना था तेरे इश्क में अहराम मुखलिसी, मुझे नसीमी बख्श के तड़पा दिया मुझे, मुझे नसीमी बख्श के तड़पा दिया मुझे, वाह वाह वाह, नाम शोहरत और रुतबा दिया मुझे, नाम शोहरत और रुतबा दिया मुझे, शहरे सुखन की खैर हो क्या क्या, और बाबा को जैसा तूने दिया रब्बे कायनात, बाबा को तूने जैसा दिया रब्बे कायनात, सद शुक्र, सद शुक्र वैसा हूँ बहु बेटा दिया, बेटा दिया मुझे, सद शुक्र हूँ बहु, सद शुक्र वैसा हूँ बहु बेटा दिया मुझे, बेटा दिया मुझे, मैं तुझको ढूंढूंगा, तुझे इल्म था, बहुत अच्छा,
हाथों की इन लकीरों में उलझा दिया मुझे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। माजी सुखन अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 रवान तमाम महफिल मुशायरा जैसे जैसे अपने उरूज की जानिब बढ़ता जा रहा है, मेरे अंदर एक जज्बात जागते जा रहे हैं और एक तवानाई मुझ में आती जा रही है। ऐसा लग रहा है जैसे इस बीमार को आपकी मोहब्बतों ने, आपकी इस अशार की कुव्वत ने, आपकी दाद और तहसीन ने तवानाई दे दी। ऐसा लग रहा है जैसे कोई एक अल्हम्दुलिल्लाह मुझे लग गई है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने अंदर बहुत कुव्वत तवानाई महसूस कर रहा हूँ। मेरी आवाज़ में भी एक वो जो बीमारों वाला ले जाता वो खत्म होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। लिहाजा मैंने इमोशनल थोड़ा सा अपनी इस गजल को आपके सामने पेश किया और आप लोगों से मोहब्बत वसूल की मैं ममनून हूँ आप लोगों की मोहब्बतों का। सलामत रहें दोस्त। मौजूद सुखन अदबी फोरम के जरिए तमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 हम चलेंगे कर्नाटक जहाँ हमारे साथ मौजूद है फना शिमोगा। फना शिमोगा से हम दरख्वास्त करेंगे फिर करेंगे। यूसुफ जमाल भी हमारे साथ मौजूद है उन्हें समाप्त करेंगे। एहसान इलाही एहसान शुजाउज़्ज़मा खान चाद सबिया सुम्बुल अलीगढ़ से हमारे साथ मौजूद है उन्हें भी समाप्त करेंगे और फिर हम जो है एक एक गज़ल और समाप्त करते हुए अपने मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। मैं फना शमोगा से दरख्वास्त गुजारूँ के कलाम शामिल मुशायरा करें। जी फना भाई अजीम फातमी साहब एहसान भाई शुजाउज़्ज़मा शाह साहब सबिहा सुम्बुल जी फरीदा आलम जी एक तालिब इल्म आपके सामने मतला समझ फरमाए जी अता जज्बे शौक के सुकून आ जा जज्बे शौक के सुकून आ जा आहा बात दिल की जरा कहूं आ जा वाह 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 जज्बे शौक के सुकून आ जा बात दिल की जरा कहूं आ जा वाह वाह और शेर के कल की आंखों का लम्स बाकी है क्या कहने कल की यादों का लम्स बाकी है क्या कहने यादों का लम्स वाह वाह जुल्फ जिसके हैं पुरफुसू आ जा कल की यादों का लम्स बाकी है जुल्फ जिसके हैं पुरफुसू आ जा और ये शेर तलखियों को मैं रोज पीता हूँ तलखियों को मैं रोज पीता हूँ दुश्मनों से मैं क्यों मिलूं आ जा जी शुजा भाई शेर सुनिए मैं तो ये ख्वाब में मुकय्यद हूँ मैं तो ये ख्वाब में मुकय्यद हूँ सुबह दम तुझसे कुछ कहूँ आ जा क्या बात सुबह दम सुबह कुछ कहूँ आ जा जिंदगी जिंदगी बेसबब गुजरती है जिंदगी बेसबब मुझे कहूँ आ जा क्या कहने क्या कहने क्या कहने जिंदगी जिंदगी बेसबब गुजरती है किस बहाने तुझे कहूँ आ जा क्या बात है अजीम फातमी साहब जी जी सुन रहा हूँ वक्त भी याद का मुसव्विर है वक्त भी याद का मुसव्विर है तेरी तस्वीर खींच लो आ जा क्या बात है बहुत वक्त भी याद का मुसव्विर है तेरी तस्वीर खींच लूं आजा और मख्ताजे दिल बहलता नहीं फना आखिर दिल बहलता नहीं फना आखिर किस तरह चैन से जीऊं आजा बहुत किस तरह चैन से जीऊं आजा वाह वाह मैं तो ये ख्वाब में मुकय्यद हूँ
सुबह दम तुझसे कुछ क्या बात क्या क्या और कल की यादों का लम्स जिसके हैं शुक्रिया बहुत आला बहुत क्या कहने क्या कहने क्या करें मैं ज़ियाफ़त तेरी करूं आजा फना शिमोगा मेरा भाई क्या खूबसूरत गजल हमारी समातों की नज़र की फना शिमोगा बहुत मोहब्बत करने वाली शख्सियत यकीनन बहुत अच्छा लगता है जब दोस्त बहुत खूबसूरत गजल भी हमें समात हमारी समातों की नज़र करते हैं और यकीनन ये अर्क अशार ये जो समातों को सैराब करता है जब वो समातों में अर्क अशार अपने खतरे धीरे धीरे टपकाता है तो समातें सैराब हो जाती हैं और तवानाई रूह महसूस करती है फना शिमोगा खूबसूरत गजल हमारी समातों की नज़र कर रहे थे और अब हम जो है डॉक्टर कमर सरूर ने हमें ज्वाइन किया है अहमदनगर हिंदुस्तान से खुश आमदीद कहते हैं एक बहुत खूबसूरत शख्सियत मोहब्बत करने वाली शख्सियत हमारी बहन कमर सरूर हमारे साथ मौजूद है सभी असुम्बल अलीगढ़ हिंदुस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं ज़िया बागपति बागपति हिंदुस्तान से मौजूद हैं और शुजाउज़मा खान शाद भी हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान मौजूद हैं यूसुफ़ जमाल हमारे साथ रोड़ी से मौजूद है इब्ने अजीम फातमी हमारे साथ कराची से मौजूद हैं नज़र फातमी भी हमारे साथ यहाँ मेरे दाएं हाथ पर मौजूद हैं और सिलसिला चल रहा है ज़िया बागपति भाई से दरख्वास्त गुजारू कि अपना कलाम शामिल है मुशायरे जी आवाज तो आज अच्छी आ नहीं रही है नहीं आ रही है आपकी आवाज आ रही है क्या आपको बहुत अच्छी आ रही है जी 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 शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छी आवाज आ रही है ज़िया भाई मतलब हाजिर खिदमत है जी जी अता की जी अता जी मतलब हाजिर खिदमत है कि उसे उसे भुलाने की भूल कर लूं हाय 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 नसीम साहब कर लूं क्या कहने उसे भुलाने की भूल कर लूं मैं खुद को क्या बेउसूल कर लूं हाय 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 क्या मतलब है भाई भाई क्या कहना चाहिए भाई इतनी मुख्तसर बहर के अंदर और इतना जामे मतला हो ही नहीं सकता वाह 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 दोबारा अता कीजिए शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया उसे भुलाने की भूल कर लूं मैं खुद को क्या बेउसूल कर लूं हाय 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 मैं खुद को वाह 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 अरे वाह वाह ज़िया भाई यकीन कीजिएगा बहुत अच्छा मतला है मतले पे खत्म वाह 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 क्या कहने क्या कहने शुक्रिया यानी हाय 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 वाह वाह जिंदाबाद जिंदाबाद ज़िया भाई दोबारा आता की शुक्रिया वाह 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 उसे उसे भुलाने की भूल कर लूं क्या कहने क्या हाय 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 उसे भुलाने की भूल कर लूं मैं खुद को क्या बेउसूल कर लूं हाय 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 मैं खुद को क्या बेउसूल कर लूं वाह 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 जिंदाबाद नसीब साहब ये शेर भी आपकी नजर है बतौर खास यही बहाना मैं ढूंढता हूँ क्या कहा यही बहाना मैं ढूंढता हूँ कि बात तुझसे फजूल कर लूं हाय बात हाय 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 मोहब्बतें क्या कबूल कर लो ज़िया भाई मोहब्बतें क्या कबूल कर लो ये भी बता दे जिंदाबाद जिंदाबाद हाँ तो ये समझे वो प्यार का अगर बयान भेजे वो प्यार का अगर बयान भेजे क्या बात मैं घड़ी में कबूल कर लूं हाय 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 वाह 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 शुक्रिया शुक्रिया वो प्यार का अगर पैगाम भेजे मैं घड़ी में कबूल कर लूं और शेर देखिएगा है खुशबुओं से उसे मोहब्बत है खुशबुओं से उसे मोहब्बत क्या कहें गुलाब का खुद को फूल कर लूं अरे वाह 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 क्या बात
क्या क्या कहने, गजल का शेर आ गया भाई, वाह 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 वाह, खुशबुओं से उसे मोहब्बत जी, शुक्रिया शुक्रिया, गुलाब का खुद को भूल कर खुशबुओं से उसे मोहब्बत, अच्छा है है, खुशबुओं से उसे मोहब्बत, उसे मोहब्बत, गुलाब का खुद को फूल कर लूं, वाह वाह जी जी। और ये शेर बता रहे बतौर खास इब्ने अजीम साहब, देखिएगा ये शेर देखिएगा, के मैं आईना हूँ जो इस सदी का, मैं आईना हूँ जो इस सदी का, निगाह को नजरे धूल कर लूं, बड़ी मुरस्सा, एक एक मिसरा, निगाह को कमाल, निगाह को नजर धूल कर, बहुत अच्छे, मैं आईना हूँ, मैं आईना हूँ जो इस सदी का, कहाँ तक जा रहा है ये शेर, नजर धूल कर लूं, क्या कहने, मैं आईना हूँ जो इस सदी का, निगाह को नजरे धूल कर लूं, और जी जी। और ये शेर जो है समाप्त कीजिएगा, एहसान साहब देखिएगा, के लिपट रहे हैं जो मुझसे अरमा, लिपट रहे हैं जो मुझसे अरमा, बदन को अपने बबूल कर लूं, क्या बात है, अरे बहुत अच्छा, बहुत कहने, लिपट रहे हैं जो मुझसे अरमां, बदन को अपने बबूल कर लूं, बदन को अपने बबूल कर लूं, बबूल कर लूं, बबूल कर लूं, बहुत खूबसूरत, लिपट रहे हैं जो मुझसे अरमां, बदन को अपने बबूल कर लूं, कभी तो दे मुझको ये इजाजत, शेर आखिर हाजिर कर रहा हूँ, कभी तो दे मुझको ये इजाजत, मैं तेरे दिल से हुसूल कर लूं, बहुत क्या बात है जी, बहुत सादगी से, सादगी से उसे भुलाने, उसे भुलाने की भूल कर लूं, मैं खुद को क्या भुलाने की भूल कर लूं, मैं खुद को क्या बेउसूल कर लूं, आपकी मुबारक समातों का बहुत बहुत मुरस्सा गजल, बहुत बागपति भाई क्या कहने, अभी हम आपसे एक कलाम और सुनेंगे, हम अभी चलेंगे यहाँ से सीधे कमर सुरूर, हमारे साथ मौजूद है अहमद नगर हिंदुस्तान से, और मुझे खुशी हो रही है कि डॉक्टर कमर सुरूर का जो सिग्नल्स हैं इंटरनेट के वो भरपूर आ रहे हैं, मैं चाह रहा हूँ कि डॉक्टर कमर सुरूर से एक गज़ल हम समाप्त कर लें, फिर यूसुफ जमाल को समाप्त करेंगे, सबिया सुम्बुल हैं उन्हें समाप्त करेंगे, शुजाउल समाप्त चाँद को समाप्त करेंगे, एहसान इलाही एहसान को समाप्त करते हुए पहले राउंड का अख्ताम करेंगे, फिर एक एक गज़ल सबसे समाप्त करते हुए हम अपने मुशायरे का अख्ताम करेंगे जी। डॉक्टर कमर सुरूर से मैं दरख्वास्त गुजारूँ कि वो अपना कलाम नजर सामीन करें जी। डॉक्टर कमर सुरूर, आवाज आ रही है मेरी? जी जी आ रही है जी, कहने आज आपकी आवाज बहुत अच्छी आ रही है, इसका मतलब ये है कि हम जो है डॉक्टर कमर सुरूर को समाप्त करेंगे जी। एक मतलब चंद शेर सुने जी, तरन्नुम से सुनाती हूँ जी जी जी, अता अता हो मतलब पेश करती हूँ देखे। किसने कहा के गर्द सफर ले गई हवा, किसने कहा के गर्द सफर ले गई हवा, किसने कहा के गर्द सफर, किसने कहा के गर्द सफर ले गई हवा, आँखों में थी जो ताबे नजर ले गई, क्या बात है, वाह वाह,
قوم میں تھی جو تابے نظر لے ہوا. کیا کہنے ہیں قمر سرور صاحبہ, واہ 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 واہ, بہت شکریہ ضیاء بھائی, بہت شکریہ. کر دے تو اس کے گھر کو منور میرے خدا, کر دے تو اس کے گھر کو, کر دے کے گھر کو منور میرے خدا. میرا چراغ چھین کے گھر لے گئی ہوا. میرا چراغ, کیا کہنے, بہت شکریہ, بہت شکریہ, کیا کہنے, بہت اچھا, بہت شکریہ, بہت اچھا. کرتی ہوں دیکھیں, میں نے کتاب کھول دی ایک روز عشق کی, کیا کہنے, میں نے کتاب کھول دی, میں نے کتاب کھول دی ایک روز عشق کی, سارے ورق اڑا کے مگر لے گئی ہوا. کیا کہنے, سارے ورق اڑا کے, خوبصورت, بابا گئی ہوا. کیا کہنے, سارے ورق اڑا کے ہوا, شاخوں کا جھولا اس نے جھلایا تھا ہوش میں, شاخوں کا جھولا اس نے, شاخوں کا جھولا اس نے جھلایا تھا ہوش میں, پاگل ہوئی تو بر گئے شجر لے گئی ہوا, پاگل ہوئی تو بر گئے شجر لے گئی ہوا. اور یہ کیا کہنا, دل بجھ گیا تو آنکھ کا منظر بدل گیا. نسیم بھائی, ابن فاطمی صاحب, ضیاء بھائی, کیا کہنے, الہی صاحب ہے, میری بہن سمی صاحبہ ہے, اور سجا بھائی, دیکھیں, دل بجھ گیا تو آنکھ کا منظر بدل گیا, دل بجھ گیا تو آنکھ کا, دل بجھ گیا تو آنکھ کا منظر بدل گیا, آشو بے چشم دے کے نظر لے گئی, بہت محبت ہے آپ سے, بہت محبت, بہت اعلیٰ. آنکھ کا دل بجھ گیا تو آنکھ کا منظر بدل گیا, کیا کہنے, دل بجھ گیا تو آنکھ کا, دل بجھ گیا تو آنکھ کا منظر بدل گیا, آشو بے چشم دے کے نظر لے گئی ہوا, آشو بے چشم دے کے نظر, منزل ملی تو پاس میں کچھ بھی نہیں رہا, چاہے منزل ملی تو پاس میں کچھ بھی نہیں رہا, منزل ملی تو پاس میں, منزل ملی تو پاس میں کچھ بھی نہیں رہا, جو کچھ بچا تھا رکھتے سفر لے گئی ہوا. کیا کہیں, کیا کہیں, جو کچھ بچا تھا رکھتے سفر لے گئی ہوا. کیا کہیں, مکتا بھی پوچھ کے دیتی ہوں, دیکھیں کیا بات, کالی گھٹا سرور
तहि दस्त हो गई। अच्छा मिश्रा है, वाह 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 वाह। काली घटा सुरूर तहि दस्त हो गई, काली घटा सुरूर, काली घटा सुरूर तहि दस्त हो गई। बारिश बरसने वाला पुनर ले गई हवा। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात, हुनर ले गई है, बारिश बरसने वाला हुनर ले गई हवा। वाह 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 वाह, क्या कहें, क्या कहें, वाह बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, शुक्रिया मोहब्बतें, बहुत अच्छा, वाह वाह। क्या कहने भाई, एक एक मुकम्मल गजल मैं सुना चुकी हूँ, अब अगली अगले शायर को आप पेश कर लें। मैं यही सोच रहा था और मैं इस चीज का मुंतजर था कि शायद मतलब आप दोबारा गर्दानेंगी, मगर आपने जो है वो थोड़ा सा अपना एनर्जी बचा ली, लगता है आप दूसरे राउंड में एक गजल और बड़ी भरपूर एनर्जी के साथ हमारी समातों की नजर करेंगे। डॉक्टर कमर सुरूर हमारे साथ अहमदनगर हिंदुस्तान से मौजूद, यकीनन एक बहुत काबिल एहतराम नाम उर्दू अदब का, हमारे साथ मौजूद हैं सबिया सुंबल अलीगढ़ हिंदुस्तान से, यूसुफ जमाल नौजवान शायर हमारे साथ मौजूद है सुबह सिंध रोहड़ी से, मैं यूसुफ जमाल की जानी पढ़ूंगा, उनसे हम कलाम शामिल करेंगे और फिर उसके बाद इंशाल्लाह ताला हम सबिया सुंबुल को समाप्त करेंगे, शुजाउज़्ज़मा खान शाद को समाप्त करेंगे, एहसान इलाही एहसान को समाप्त करेंगे, अमीन ओडेराई ने हमें ओडेरो लाल से ज्वाइन किया उन्हें भी खुश आमदीद कहते हैं। यूसुफ जमाल से दरख्वास्त गुजारूंगे कलाम नजर सामीन करें। इबन अजीम फातिमी भाई जरा आप संभालिएगा, मैं नजर फातिमी भाई को रुख्सत करके आ रहा हूँ, वो आपकी तरफ आ रहे हैं, बेल बजाएंगे, आप नीचे उतर। जी तमाम अहबाब को अस्सलाम वालेकुम, और वालेकुम सलाम, मतलब अर्ज करता हूँ, हमने तो ये सुना था कि मरता है एक शख्स, क्या कहना है, हमने तो ये सुना था कि मरता है एक शख्स, ये कैसा हिजर है जो संवरता है एक शख्स। बहुत शुक्रिया। और शेर समाप्त कीजिए कि बिगड़ी हुई औलाद के माँ बाप से ये पूछ, बिगड़ी हुई औलाद के माँ बाप से ये पूछ, कितनी जफा कशी से सुधरता है एक शख्स। बहुत शुक्रिया। और शेर समाप्त कीजिए कि इजहार इश्क से हुआ हासिल ये तजुर्बा, इजहार इश्क से हुआ हासिल ये तजुर्बा, थप्पड़ रसीद करके मुकरता है एक शख्स। क्या बात, बहुत शुक्रिया। और शुजा भाई शेर सुनिएगा कि चिलमन उठा के आप भी देखा करें उसे, चिलमन उठा के आप भी देखा करें उसे, सज धज के इस गली से गुजरता है एक शख्स। बहुत शुक्रिया। चिलमन उठा के आप भी देखा करें उसे, सज धज के इस गली से गुजरता है एक शख्स। वाह, और बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और शेर समाप्त कीजिए कि सूरत हसीन आपकी हर एक अदा कमाल, सूरत हसीन आपकी हर एक अदा कमाल, मुझको गुमा है आप पे मरता है एक शख्स। बहुत शुक्रिया। सूरत हसीन आपकी हर एक अदा कमाल, मुझको गुमा है आप पे मरता है एक शख्स। और शेर समाप्त कीजिए कि दरवाजा चिरचिराए तो टिक टिक घड़ी करे, दरवाजा चिरचिराए तो टिक टिक घड़ी करे, घर में अकेले रहने से डरता है एक शख्स। अरे वाह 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 वाह, यूसुफ जमाल, वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया, वाह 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 वाह। दरवाजा चिरचिराए तो टिक टिक घड़ी करे, घर में अकेले रहने से डरता है एक शख्स। और नसीम भाई शेर देखिएगा कि
शायद ये तेरी बेरुखी का एक नतीजा हो, शायद ये तेरी बेरुखी का एक नतीजा हो, आहें जो तुझको देख के भरता है एक शख्स। हाय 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 बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और फातिमा साहब ये आपकी नजर करता हूँ शेर के आखिरी शेर नतीजा हो, ये आखिरी शेर फातिमा साहब की नजर। जी जी आता अच्छा अच्छा लगे तो हक है कि तारीफ सब करें, अच्छा लगे तो हक है कि तारीफ सब करें, अरमान दिल में लेके संवरता है एक शख्स। बहुत शुक्रिया, बहुत सच्ची बात कही है भाई, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। हमने तो ये सुना था कि मरता है एक शख्स, ये कैसा हिजर है कि संवरता है एक शख्स। बहुत शुक्रिया, जमाल बहुत खूबसूरत समातों की नजर, बहुत शुक्रिया। नौजवान शोरा कराम, जब नौजवान कोई शायर बहुत अच्छा कलाम पढ़े, अच्छी गजल कहे, अच्छे लहजे के साथ, बहुत अच्छे, तो दिल खुश हो जाता है, दिल से दाद निकलती है। यूसुफ जमाल जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत शुक्रिया। अदबी फोरम के सिलसिले में इसके मौजूद सुखन अदबी फोरम के जरिए तमाम मुशायरा नंबर 241 रवां दवा है और दुनिया उर्दू के मोतबर हवाले हमारे साथ शामिल है। एक मंजरनामा हमने यहाँ बनाने की कोशिश की और अल्लाह तबारक तआला ने हमें कामयाबी अता की है। सिलसिला चल रहा है शेर सुखन का और खूबसूरत अशआर हमारी समाज हो रहे हैं और एक माहौल बना हुआ है शेर का, शेर शायरी रक्स कर रही है और समातें जो है वो मौजूद हैं और एक ताल पर ताल लग रही है और खूबसूरत अंदाज से एक दूसरे पर अशार की बरसात हो रही है। बूंदें खन खन गिर रही हैं और दांत जो है वो गरज रही है, बरस रही है। दोस्तों मौजूद सुखन अदबी फोरम का खासा यही है कि मोहब्बतें बांटते रहो, मोहब्बतें बांटते रहो, मोहब्बतें बांटते रहो, यकीनन आप तक भी मोहब्बतें पहुंचेंगी। यकीनन ये अदब एहतराम हम अपनी इस महफिल में कायम रखते हुए, एक मेयार को बरकरार रखते हुए हम शेर व सुखन की महफिल सजा रहे हैं। तमाम दोस्तों के लिए हमारा प्लेटफॉर्म बिल्कुल खुला हुआ है, आपका और हमारे दरमियान फासला सिर्फ मैसेज का है। आप हमें मैसेज करें, हम आपको लिंक भेजेंगे, आप शामिल हो सकते हैं। मेरी दरख्वास्त आपसे सिर्फ ये होती है कि मेरी वॉल पर लिंक मौजूद है यूट्यूब चैनल का भी, जहां लाइव नशर हो रहा है मेरी वॉल पर भी नशर हो रहा है। इसके अलावा मुख्तलिफ अदबी ग्रुप्स में तकरीबन 77 मकाम पर आज हमारी इस समात को देखा जा रहा है। मैं तमाम ग्रुप एडमिन्स का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें अपने ग्रुप्स तक रसाई दी। यकीनन वहाँ हमें बेहतरीन समातें मैसर हवाले यहाँ अपने अशार आपकी नज़र कर रहे हैं, ये मोहब्बतें आपके लिए हैं। सलामत रहें दोस्तों, और यही सिलसिला मैसेज में भी जुड़ा हुआ है, बहुत से दोस्त हमें मैसेज कर रहे हैं, मैं शामिल करना चाहूँगा। फरीद अहमद चौधरी ने भी हमें मैसेज किया, फरीद भाई का भी शुक्रिया। सलमा रज़ा सलमा ने भी हमें मैसेज किया, सादिक काशिफ बोजदार भी मैसेज में जुड़े हुए हैं, कह रहे हैं सिग्नल बहुत ही कम है। वाह नसीम भाई, बहुत मोहब्बत और हमारे साथ सलमा रज़ा खान, फरीद चौधरी, मैं जो जो नाम मेरे सामने आते जा रहे हैं मैं उनको शामिल करता जा रहा हूं। और इमरान सालिक कह रहे हैं बहुत ज़बरदस्त महफिल सजी हुई है, और हमारे साथ सबिया सुम्बुल का भी मैसेज हमारे पास है, इमरान सालिक का मैसेज है। मोहम्मद सरफराज भाई भी हमें मैसेज में माशाल्लाह बहुत खूब, अल्लाह सबों को सलामत रखे, आमीन। सोहेल मुनव्वर भी कह रहे हैं बहुत खूबसूरत, सलामत रहें सोहेल मुनव्वर भाई, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ सोहेल भाई, आपकी अपनी महफिल है, आप भी शामिल हो, मज़ा आएगा। और यकीनन सोहेल मुनव्वर बहुत मोहब्बत करने वाली शख्सियत, सरफराज भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी मैसेज कर रहे हैं। तारिक राही भी मैं अस्सलामुअलैकुम अहबाब मौजे सुखन, और शाज मलिक साहब अभी शाज की आवाज़ शाजनामा से माशाल्लाह बेशक बजा फरमाया, सलामत रहें। शाज मलिक सद्दीक अनवर भी हमारे साथ मौजूद हैं मैसेजेस में, वो मैसेज कर रहे हैं। और तारिक राही ने बरकी भाई के लिए मैसेज किया है, शायरों में नामवर देखा है बरकी आज़मी, शायरों में बाहुनर देखा है बरकी आज़मी, एक मुद्दत से मैं सुनता आ रहा हूँ दोस्तों, शायरों में खूब तर देखा है बरकी आज़मी। मोहब्बत बरकी आज़मी भाई के लिए तारिक राही ने भेजी, उनका भी शुक्रिया। निदा महर इस्लामाबाद से बहुत बहुत मुबारकबाद, शुक्रिया निदा, आपको मैं मुंतज़िर हूँ और आप भी शामिल हों हमारे मुशायरे में। अच्छी शायरा, खूबसूरत इंसान, बहुत मोहब्बत करने वाली शख्सियत,
अल्लाह ताला सलामत रखे और रहमान आही भी हमें दाद दे रहे हैं। रहमान भाई आपका भी मुंतजर हूँ, आप भी किसी दिन हमारे यहाँ शामिल हों, हम आपको भी सुनना चाहते हैं। बहुत अच्छा शायर है राना आसिफ अली, ये भी हमारे साथ मौजूद है। आसिफ भाई शामिल हों आप भी, आपको भी हम समाप्त करना चाहते हैं। अजमल खान भी हमारे साथ मैसेज में मौजूद हैं और डॉक्टर कमर सरूर के लिए कह रही हैं बेहतरीन और खूबसूरत बज़्म सजाई, ये मेरे लिए उन्होंने कहा। और वरदा नायाब ने भी हमें दाद और तहसीन से नवाजा, फूल भी भेजे। वरदा नायाब का भी शुक्रिया हम अदा करते हैं। उर्दू के फ़रोग के लिए लाहौर से खूबसूरत तवाना आवाज़ और अपनी मेहनत और काविशों से उर्दू की खिदमत कर रही हैं और यकीनन प्रोफेसर हैं आप और बहुत ही उम्दा या एक यूँ समझने के अदब से जुड़ी हुई एक शख्सियत वरदा नायाब वो भी। और शकील रियान ये भी हमें माशाल्लाह बहुत बहुत खूब। और फना भाई भी हमारे साथ मैसेज में हैं, अजमल खान मैसेज में हैं, शमीम अनवर भी मैसेज कर रहे हैं हमें और बहुत शुक्रिया शमीम अनवर भाई। और इस शमीम अनवर हमारे साथ हैं, मुंतजर यूसुफ भी हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम श्रीनगर कश्मीर से मुंतजर भाई, हम भी आपके मुंतजर हैं, कभी शामिल हों और सिलसिला हमारा चलता रहेगा। और एक और मैसेज आया है हमारे साथ, बतला दिया मुझे होते हैं शेर कैसे ये बतला दिया मुझे, मौजे सुखन में मौजे नसीब में दोस्तों उसने तखयलात से मिटवा दिया मुझे, मेरी जमीन को भी बस वो शेर चुन लिए। और बल्कि ये हमारे तारिक राही भाई बहुत मोहब्बत करने वाली शख्सियत हमारे साथ मौजूद है। मैं आप चाहूँगा अमीन उडराई की जानिब और हम चाहेंगे कि अमीन उडराई अपना कलाम शामिल इशारा करें, फिर हम उसके बाद इंशाल्लाह सभी सुम्बुल की जानी पढ़ेंगे, उन्हें समाप्त करेंगे और शुजाउद्दमा खान शाद और एहसान इलाही एहसान को समाप्त करते हैं। 25 मिनट की हमारी नशरियात हो चुकी है, एक एक गजल और तमाम अहबाब से सुनते हुए हम मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। अमीन उडराई से दरख्वास्त गुजारूं कि अपना कलाम शामिल मुशायरा करें। जी अमीन भाई, तमाम अहबाब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गजल के कुछ अशआर, पूछते क्या हो मुझसे क्या हुआ है, वाह, पूछते क्या हो मुझसे क्या हुआ है, जिस्म जिंदा है दिल मरा हुआ है, क्या बात है, हाय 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 हाय, पूछते क्या हो मुझसे क्या हुआ है, जिस्म जिंदा है दिल मरा हुआ है, या मेरी आंख में धुंधलाहट, क्या बात, या मेरी आंख में है धुंधलाहट, या तेरा आईना बुझा हुआ है, बहुत शुक्रिया, या मेरी आंख में है धुंधलाहट, या तेरा आईना बुझा हुआ है, बहुत शुक्रिया। आप बेखौफ जाइए साहब, आप बेखौफ जाइए साहब, रूह तक रास्ता सजा हुआ है, आप बेखौफ जाइए साहब, रूह तक रास्ता सजा हुआ है, रूह तक रास्ता, और जाने क्या हो गया है लोगों को, जाने क्या हो गया है लोगों को, जिसको देखो खुदा बना हुआ है, क्या बात है, वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। जाने क्या हो गया है लोगों को, जिसको देखो खुदा बना हुआ है, एक कलंदर है वज्द में रकसां, एक कलंदर है वज्द में रकसां, बाकी हर आदमी डरा हुआ है, क्या बात है, वाह वाह, एक कलंदर है वज्द में रकसां, बाकी हर आदमी डरा हुआ है, और मक्ता देखिएगा कि मेरे दिल में अमीन खुशियों का, मेरे दिल में अमीन खुशियों का काफिला है मगर लुटा हुआ है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, मेरे दिल में अमीन खुशियों का काफिला है मगर लुटा हुआ है, लुटा हुआ भाई, क्या खूबसूरत अंदाज से पेश किया अमीन भाई, वाह, पूछते क्या हो मुझसे क्या हुआ है, जिस्म जिंदा है दिल मरा हुआ है,
मेरे दिल में अमीन खुशियों का काफला है मगर लुटा हुआ है, पूछते क्या मुझसे क्या हुआ है, जिस्म जिंदा है दिल मरा हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, क्या कहने। अमीन ओडेराई ओडेरोलाल स्टेशन से बहुत खूबसूरत गजल हमारी समातों की नजर कर रहे थे। अब हम चलेंगे सबिया सुम्बुल की जानिब अलीगढ़ हिंदुस्तान। खूबसूरत लफ्ज़ है जी की शायरा हमारी बहन, बहुत उम्दा इंसान। मैं दरख्वास्त गुजारूँ सबिया सुम्बुल से कि आप अपना कलाम नजर सामने करें। दोस्तों समात अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को। वालेकुम अस्सलाम। आज आपका नेट भी खड़खड़ा रहा है सबिया। अच्छा हाँ नसीम भाई, बस ऐसे ही हो रहा है कुछ। अभी भी हो रहा है ना? नेट तो सब जगह ऐसी है, आवाज भी सही नहीं आ रही। या तो आपने हैंड फ्री, या तो आपने हैंड फ्री जो है ना गलत वाली लगा ली, आज दूसरी कोई लगाई है ना। आप सही, आवाज कम हो गई। हेलो जी, आप बताइए। जी जी हाँ सही है। अच्छा अब सही हो गया। अच्छा हाँ नसीम भाई, बस मैं आज इरादा नहीं था, लेकिन मैंने कुछ महफिल देखी ऐसी, तो फिर मैंने कहा नहीं मैं जाऊँ थोड़ी देर के लिए। सही जी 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 अता कीजिए जी। चंद अशआर मैं पेश कर रही हूँ जी जी। आज चलिए अच्छा कमर है, मौजूद है साथ देने के लिए जी जी, मुझे खुशी है बहुत। अता हो आप जी जी जी। मेरे हर एक सवाल पर, मेरे हर एक सवाल पर वो मुस्कुरा दिया। पर नहीं था, मैं गलत पढ़ गई थी। मतलब है कि मेरे हर एक सवाल पर वो मुस्कुरा दिया, इस तंजे लाजवाब ने मुझको रुला दिया। मैं हैंड फ्री निकाले देती हूँ, निकाल देती हूँ। निकालेंगे तो सुकून आ जाएगा। अब बताइए आवाज मेरी आ रही है? हाँ सही आ रही है। अच्छा देखिए मैं करीब करके बोलती हूँ पहले। मेरे हर एक सवाल पर वो मुस्कुरा दिया, इस तंजे लाजवाब ने मुझको रुला दिया। क्या और ये शहर के जख्मों के फूल, दर्द का सहरा गमों की धूप। जख्मों के फूल, दर्द का सहरा गमों की धूप, जो कुछ दिया हुजूर ने बस बेबहा दिया। क्या कहने, जख्मों के फूल, दर्द का सहरा गमों की धूप, जो कुछ दिया हुजूर ने बस बेबहा दिया। और आंखों ने उसकी दी मुझे तरगीबे जिंदगी। तरगीबे जिंदगी, वाह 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 वाह। आंखों ने उसकी दी मुझे तरगीबे जिंदगी, चेहरे ने उसके मुझको हुमतना सिखा दिया। अरे वाह, चेहरे ने उसके मुझको शुक्रिया। आज ठंड बहुत थी, मैं इसलिए अपना ये नहीं खोला, मैं ऐसे बैठी हुई ले हाँ भैया बोले बैठी हुई। अरे हमें तो पसीने तो पसीने आ रहे हैं। आप दवा खा रहे हैं ना इसलिए। और समात करें कि वो शख्स, नसीम भाई सुने, वो शख्स किस बला का कयाफा शनास था। अच्छा वो शख्स किस बला का कयाफा शनास था, एक पल में जिसने चेहरों को पढ़कर बता दिया। क्या क्या बात है, बहुत शुक्रिया। वो शख्स किस बला का कयाफा शनास था, क्या कह रहे एक पल में जिसने चेहरों को पढ़कर बता दिया। और ये शहर के बरसों के बाद आईना आया था सामने। क्या कहने क्या कहने, बरसों के बाद आईना आया था सामने, एक अजनबी का अक्स जो देखा हटा दिया। चाहे हाय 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 हाय,
एक अजनबी का अर्थ जो देखा हटा दिया। और ये मैं मकता पेश कर रही हूँ कि सुंबुल पहन के जामे अहराम क्या करें, सुंबुल पहन के जामे अहराम क्या करें, हालात ने तो काबा गैरत ही ढा दिया। बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश, सुंबुल पहन के जामे अहराम क्या करें, क्या बात है, हालात ने तो काबा गैरत ही ढा दिया। मेरे हर एक सवाल पर वो मुस्कुरा दिया, इस तंजे लाजवाब ने मुझको रुला दिया। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कहने का भाई, मैं जो हूँ एक बार इसे कट करूंगी, अगर देखिए जो क्योंकि इसमें एक मैसेज भी आके एक स्क्रीन छोटा कर गया वो कुछ, वो एक मैसेज आता है सिलसिला अमन खता हुआ है इलाजमी बातें के सिलसिला चल रहा है और हमें मैसेज किया है ताहिरा सलीम फौज ने। ताहिरा सलीम फौज हमारी शहर कराची की बहुत तवाना आवाज़ अलील हैं और बहुत ज़्यादा अलील हैं, हम इनके लिए हमने हर प्रोग्राम में दुआएं की हैं। ताहिरा सलीम फौज अस्सलाम वालेकुम कह रही हैं। वालेकुम अस्सलाम। ताहिरा सलीम फौज तबीयत कैसी है आपकी, और अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे, हम मुंतज़िर हैं किसी दिन आप शामिल हों हमारे साथ, अच्छा लगेगा हमें आपका अपना ये मुशायरा है। और यकीनन ताहिरा सलीम फौज बहुत खूबसूरत खबर है कि हमारे शहर कराची की शायरा अलील हैं, बहुत ज़्यादा अलील हैं। अल्लाह इन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, हमारी दुआएं ताहिरा सलीम फौज के लिए। डॉक्टर कमर सरूर से हमारा रब्ता मुनकता हुआ है और मैं तो चाह रहा था डॉक्टर कमर सरूर को भी हम समाप्त करेंगे। अब हम जो हैं चलेंगे शुजाउज़्ज़मा खान शाह की जानिब कराची, शुजाउज़्ज़मा खान शाह से हम गज़ल समाप्त करेंगे, फिर एहसान भाई से समाप्त करते हुए पहले राउंड का इख्तिताम करेंगे और फिर एक एक गज़ल हम सबसे समाप्त करते हुए मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। फना शमोगा आज हमारे साथ मौजूद हैं, आँखों में खुमार भरा हुआ है मगर उन्हें पता नहीं है कि आज हम ऐलान करने वाले हैं कि आज की हमारी महफिल, आज का ये मुशायरा फना शमोगा भाई की जेर सदारत हम जो है इस मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। आज के मुशायरे की जो सदारत है वो फना शमोगा की जानिब हम बढ़ाएंगे और यकीनन हम मोहब्बतों के कर्ज़दार हैं अपने दोस्तों की, हम उनकी मोहब्बतों को हम इसी तरह खराज पेश कर सकते हैं कि हम अपने इन मुशायरों में गाहे गाहे सदारतें जो हैं वो मुंतकिल करते रहते हैं। आज फना शमोगा की जेर मैं शुजाउज़्ज़मा खान शाह से दरख्वास्त गुजारूं कि अपना कलाम शामिल मुशायरे का। जी शुजाउज़्ज़मा, मैं अर्ज करता हूं, फूल दामन में सजा लूं इतना बेगाना नहीं, फूल दामन में सजा लूं इतना बेगाना नहीं, पत्थरों पर चल रहा हूं तूने पहचाना नहीं, चल रहा हूँ तूने पहचाना नहीं, फूल दामन में सजा लूं इतना बेगाना नहीं, पत्थरों पर चल रहा हूँ तूने नहीं। क्या कहने नसीम भाई, मुझे ऐसा लग रहा है कि आवाज नहीं आ रही है, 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 आवाज आ रही है, बहुत अच्छी आ रही है। मैंने आवाज साउंड सही किया, इतने अजीम फातमी का माइक बंद किया है और मैं बैलेंस कर रहा था इसमें। जी अता कीजिए, मतलब फिर अता कीजिए। जी जी, मतलब शिद्दत आहो फुगा है, फूल फूल दामन में सजा लूं इतना बेगाना नहीं, फूल दामन में सजा लूं इतना बेगाना नहीं, पत्थरों पर चल रहा तूने पहचाना नहीं, पत्थरों पर चल रहा हूँ, पत्थरों पर चल रहा हूँ तूने पहचाना नहीं, तूने पहचाना नहीं, और शिद्दते आहो फुगा है, शिद्दते आहो फुगा है, हसरतों का है लहू, हसरतों का है लहू और बरमला जो लिख दिया है गम का अफसाना नहीं। क्या कहने, क्या
कहने क्या करमला करमला जो लिख दिया है गम का अफसाना नहीं और मोतबर हो ही ना पाया मोतबर हो ही न पाया चाहतों का सिलसिला मोतबर हो ही न पाया चाहतों का सिलसिला हम नजर तक चाहते थे वो मगर माना नहीं हम नजर तक चाहते थे वो मगर माना नहीं हम नजर तक चाहते थे वो मगर माना नहीं और शेर देखिए कि फहमो रफ्तगा का फैज है फहमो इदराक और बसीरत रफ्तगा का फैज है यही दिल जहां से लौट कर जाना नहीं है यही मंजिल जहां से लौट कर जाना नहीं फहमो जिंदाबाद भाई वाह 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 और शुजाउज़्ज़मान खान शाह से हमारा सिलसिला मुनक़ता हुआ है और शुजा भाई से जैसे ही रابطہ हमारा जुड़ता है हम इंशाल्लाह ताला समाप्त करेंगे शुजा भाई को इंटरनेट के मामलात हैं और हमें बहुत से दोस्तों ने मैसेज किए हैं मुंतज़िर यूसुफ हमें मैसेज कर रहे हैं श्रीनगर कश्मीर से मुंतज़िर यूसुफ भाई आपका अपना प्रोग्राम है और मेरी ख्वाहिश है कि आप हमारे साथ शामिल हों कल 9 बजे हम मुशायरा रोज़ाना की बुनियाद पर 9 बजे मुशायरा शुरू करते हैं रोज़ाना लिंक बनाते हैं और जो दोस्त हमें रابطہ मुशायरे में शामिल होना चाहें वो हमें मैसेज करें हम उन्हें लिंक देंगे वो उस लिंक को फॉलो करते हुए शामिल हो सकते हैं इसी तरह अब्दुल मतलब शायर मतलूब टाडवी बहुत ही शानदार मोहतरम सुबहानल्ला मतलब भाई शायर मतलूब भाई मेरी दरख्वास्त है कि आप भी शामिल हों आपका अपना ये बज़्म है आपका अपना प्लेटफॉर्म है आप शामिल हो सकते हैं तरीक़ाकार यही है कि मुशायरे से कब यानी 9 बजे हम रोज़ाना मुशायरे का आगाज़ करते हैं मुशायरे से कब आप एक मैसेज करें हम आपको लिंक देंगे उस लिंक को फॉलो करते हुए आप शामिल हो सकते हैं वारिस असलम बहुत उम्दा मुशायरा वारिस असलम माही सऊदी अरब से हमें समाप्त कर रहे हैं वारिस भाई हम आपको भी खुश आमदीद कहेंगे कहते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि हम अपने अहबाब के सिलसिले को जोड़ें अहबाब के सिलसिले को हम वसी करें और हम अपनी मोहब्बतें आपके दिल तक पहुँचाएँ आपकी मोहब्बतें हम अपने दिल तक महसूस करें यकीनन वारिस असलम सऊदी अरब से हमें समाप्त कर रहे हैं रोज़ाना रात 9 बजे हम अपने मुशायरे का आगाज करते हैं और मुशायरे से कब आप हमें अगर मैसेज करेंगे तो हम आपको लिंक भेज देंगे आप उस लिंक को फॉलो करते हुए शामिल हो सकते हैं शुजा भाई हमारे साथ रابطہ जुड़ चुका है शुजा भाई से दरख्वास्त गुजारूँ कि वो अपना कलाम पूरा करें जी जी मैं शेर पढ़ रहा था कि दोस्तों से क्या गिला दोस्तों से क्या गिला और दुश्मनों का क्या कसूर दोस्तों से क्या गिला और दुश्मनों का क्या कसूर पुर्ब चाहत ख्वाहिशों का दिल में पैमाना नहीं पुर्ब ख्वाहिश चाहतों का दिल में पैमाना नहीं और वो फिराक़े इश्क था या खुदनुमाई का फ़ुज़ूल वो फिराक़े इश्क था या खुदनुमाई का फ़ुज़ूल उम्र गुजरी है सफ़र में घर को पहचाना नहीं उम्र गुजरी है सफ़र में घर को पहचाना नहीं और जल बुझा है शाद शोलों की चिता में बारहा जल बुझा है शाद शोलों की चिता में बारहा बेखुदी हद से सिवा है कैफे में खाना नहीं बेखुदी हद से सिवा है कैफे में खाना नहीं फूल दामन में सजा लूं इतना बेगाना नहीं पत्थरों पर चल रहा हूं तूने पहचाना नहीं और एहसान भाई आपका बहुत शुक्रिया आपकी आपके इस टोकन गिफ्ट के लिए आपके इस खलूस और एहतराम के लिए मैं सल्यूट पेश करता हूं आपको
बहुत बहुत नवाजिश कि आपने याद रखा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। बहुत से दोस्तों से हमारा सिलसिला मुनक़ता हुआ है और वो नसीम भाई आज इंटरनेट में प्रॉब्लम ही है, मैंने राउटर को कई दफा सेट किया और मैं बड़ी बड़ी मुश्किल से आप लोगों को सुन पा रहा हूँ, तो आज इंटरनेट में ओवरऑल प्रॉब्लम है मेरे ख्याल से। इब्ने अजीम फातमी के प्रॉब्लम भी बहुत माइक में है, खड़खड़ाहट वहाँ से हो रही है बार बार, जैसे ही माइक खोलते हैं खड़खड़ाहट शुरू हो रही है। जी अजीम भाई कुछ कह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि नजर भाई हूँ, बहुत शुक्रिया के। अच्छा पहुंच गई, ये देखिए, ये आप चेक के बता रहे हैं, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। नहीं नहीं, इनके इनकी इनके इस खुलूस की बड़ी कदर करता हूं मैं कि जो इन्होंने वहां बैठकर सबको याद रखा, और ये तो एक ऐसी अज़राए तफन्नुन बात थी, मगर इन्होंने उसको करके दिखाया। देखिए आज अकादमी अदबियात आप आ रहे थे तो मुझे सुबह जब आपसे बात हुई आप मुझे बोलते मैं नजर भाई को हाथ भिजवा देता। वो मेरा मेरे पास किसी को उनका जिया भाई का किसी साहब का फोन आया कि भाई वो आज तो आप आ जाए सूरत में, एक दफा पहले मैंने उन्हें कहा था और वो बन ही गया था, तो मैंने कहा अच्छा चलो यार अब दोस्तों की बात है तो जी हाँ। नजर भाई से हुई थी मुलाकात। असल में होता ही है कि वहाँ सुबह 11 बजे मुशायरा होता है और सुबह 11 बजे उठे कौन, तो मैं इस चक्कर में आप यकीन कीजिएगा कि तकरीबन बे इंतहा सुबह मॉर्निंग शोज जो होते हैं टेलीविजन के मैं वहाँ भी नहीं जा पाता, और मुझसे बहुत से टीवी के जो प्रोड्यूसर हैं हमारे वो नाराज़ हैं इसी बात पे कि नसीम भाई सुबह में दस्ते आप बोलते हैं मगर मैं जा नहीं सकता। हिदायत साहिर ने मुझे सुबह बुलाया, मैं उस तक नहीं पहुँच पाया, बहुत सी और दोस्त हैं सुबह के टाइम पर, मैं सुबह के टाइम तो उठा ही नहीं जाता, तो कादिर भाई भी हमें बहुत फ़ोन करते हैं कि आप आ जाओ आ जाओ, मगर शर्मिंदगी सी होती है, आँख ही नहीं खुलती है सुबह के टाइम उस वक्त जब वो मुशायरा होता है, क्योंकि हम सोते ही सुबह फजर की नमाज़ पढ़ करें, तो बस फिर वो यही वजह है कि जा नहीं पाते वहाँ तो। मगर बहरहाल मैंने जो तस्वीरें देखी मैंने कहा यार शुजा भाई आ रहे थे तो कम अज कम वहाँ हुई मेरी उनसे मुलाकात, फातिमा भाई से मुलाकात। हाँ तो बस ये रह गया, बहरहाल अल्लाह खैर करेगा सिलसिले को, और अब चले इंशाल्लाह किसी और वक्त कर लेंगे इसको, आपको किताब भी पेश करनी है। जी जी जी, तो घर आ जाए तशरीफ लाएं कभी, प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान से दरख्वास्त गुजारें के कलाम शामिल है मुशायरा के। जी जी अर्जा जी, अब देखिए आप नजर फातमी साहब, आपने अजीम फातमी साहब तो धड़ाधर रेवड़ियां खा रहे हैं, हमको अब जो अब काम मिल गया है हमें आप दोस्त पर जी, हमको अब जो कटे से लगते हैं हाँ रास्ते तय किए से लगते हैं, हमको जो अब कटे से लगते हैं, अरे वाह, रास्ता तय किए से रास्ता तय किए से लगते हैं, रास्ते तय किए से लगते हैं, और शाखे उम्मीद पर हैं जो बैठे, शाखे उम्मीद पर हैं जो बैठे, ये परिंदे नए से लगते हैं, परिंदे नए से लगते हैं, शाखे उम्मीद पर हैं जो बैठे, ये परिंदे नए से लगते हैं, और शेर जो वो सुना रहे हो तुम, शेर जो वो सुना रहे हो अब, हमको जैसे सुने से लगते हैं, अच्छा दर्द है जो हमारे पहलू में, बहुत अच्छे भाई आज मुख्तलिफ अंदाज है भाई, दर्द है जो हमारे जनाब वाली, दर्द है जो हमारे पहलू में, सदियों पहले उठे से लगते हैं, अरे दर्द है जो हमारे पहलू, दर्द है जो हमारे पहलू में, सदियों पहले उठे से, सदियों पहले से, सदियों पहले उठे से लगते हैं, जी जी, और तेरे अल्फाज भी हैं क्या कहने, क्या बात, तेरे अल्फाज भी हैं क्या कहने, ये जो नसीम भाई छक्के लगाते हैं ना तो उनकी तरफ इशारा है, तेरे तेरे अल्फाज भी हैं क्या कहने, जी जी, ये तो कुछ अनकहे से लगते हैं, ये तो कुछ शुक्र है कहने या सुने सुने से लगते हैं, हैं इब्ने अजीम फातमी
तेरे अल्फाज भी हैं क्या कहने, दिल से निकले ये तो कुछ अनकहे से लगते हैं। कहा और हम अजल से हैं उनकी यारी में, क्या कहने यारी में, हम अजल से हैं उनकी यारी में, बहुत खूब, दुख ये सारे सहे से लगते हैं, दुख ये सारे सहे से लगते हैं, हम है हम अजल से हैं उनकी यारी में, वाह वाह वाह, दुख ये सारे सहे से लगते हैं, और मुड़ के आए हैं आंख में कैसे, मुड़ के आए हैं आंख में कैसे, ये तो आंसू बहे से लगते हैं, हाय हाय हाय, मुड़ के आए हैं आंख में कैसे, अच्छा। मुड़ के आए हैं आंख में कैसे हैं, ये तो आंसू, और तेरी मुस्कान के हवाले से, तेरी मुस्कान के हवाले से, कितने प्यार कितने प्यारे समय से लगते हैं, और हम भी इस कुलज़्म-ए हयाती में, हम भी इस कुलज़्म-ए हयाती में, क्या बात कहने, कुलज़्म-ए हयाती में, बहुत अच्छे भाई, आप पर बुलबुले से लगते हैं, हम भी इस कुलज़्म-ए हयाती में, आप पर बुलबुले से लगते हैं, और मकता पेशे खिदमत है, और ये मकता जो है वो नसीम भाई के अलावा बाकी सब आप हज़रात के लिए और सारे सामीन के लिए है, मेरी तरफ से नसीम भाई के लिए इसलिए नहीं, ये आपकी नजर, ये आपकी नजर है सारे, नसीम भाई इसलिए नहीं कि ये उनसे खराज अकीदत है, हाय बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत, एक इंसान थे यहाँ एहसान, एक इंसान से यहाँ एहसान, कितने इंसान जुड़े से लगते हैं, हाय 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 हाय, बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत, एक इंसान से यहाँ एहसान, कितने इंसान जुड़े से लगते हैं, बेशक हमको हमको अब जो कटे से लगते हैं, रास्ते तय किए से लगते हैं, मेहरबानी जदा, क्या कहने, मौज सुखन अदबी फोरम के ज़ेर एहतमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 पहला राउंड इख्तिताम पज़ीर हुआ, फना शमोगा अगर हमें सुन रहे हैं, राब्ता उनसे मुनक़ता हुआ था, लाइट का मसला ना हुआ, इंटरनेट का मसला ना हुआ, निकत आरा भी अगर हमें सुन रही हैं वो भी आई थी और फिर राब्ता मुनक़ता हो गया, उन्हें भी हम सुन नहीं सके, उनसे भी दरख्वास्त करूँगा कि वो शामिल हो जाए, आखिरी राउंड चल रहा है, सोहेल इकबाल को भी मैसेज किया, ये कोई ऐसा सर्ज आया कि इसमें कई लोग एकदम से गायब हो गए हैं ना जी, अचानक कोई मसला हुआ है, और बहरहाल आप तमाम अहबाब की नज़र वारिस असलम हमें समाअत कर रहे हैं सऊदी अरब से, वारिस भाई ये गज़ल मैं आपकी समातों की नज़र करता हूँ, आपकी मोहब्बतों की नज़र करता हूँ, और एहसान भाई शुजाउज़्ज़मा खान इब्न अज़ीम फ़ातमी दूसरे राउंड का आगाज़ करते हैं, मैं अपना कलाम शामिल मुशायरा करता हूँ, एक गज़ल है देखिएगा कि कोशिश मैंने की है, नक्शे पाए दाग दहलवी मेरी किताब, दाग दहलवी की ज़मीनों में पूरी किताब है, और उस दाग दहलवी के नक्शे पा को चूमते हुए मैंने ये गज़ल कहने की कोशिश की है, आप देखिएगा मतला देखिएगा, आप सब की अब आपकी नज़र करता हूँ, ख़ास तौर पर वारिस असलम सऊदी अरब से हमें समाअत कर रहे हैं, उनकी नज़र कि मेरे वजूद में रक़्सां ये खौफ और डर कैसा, मेरे वजूद में ये खौफ और डर कैसा, इलाही बारे इनायत ये जान पर कैसा, इलाही बारे इनायत ये जान पर कैसा, मेरे वजूद में रक्सा ये खौफ और डर कैसा, थमाके हाथों में मेरे गया पता मेरा, थमाके हाथों में मेरा गया पता मेरा, थमाके हाथों में मेरे गया पता मेरा, मिला था राह में मुझको ये नामा भर कैसा, मिला था राह में ये मुझको नामा भर कैसा, और यकीन था
यकीन था कि बहुत शोर होगा मेरे बाद। सुजा भाई, एहसान भाई, यकीन था कि बहुत शोर होगा मेरे बाद, सुकून शहरे तमन्ना में ये मगर कैसा। क्या बात, क्या बात। सुकून शहरे तमन्ना में मगर कैसा। यकीन था कि बहुत शोर होगा मेरे शहरे तमन्ना में ये मगर कैसा। और अभी तो होंठों के तालों को मैंने खोला नहीं, अभी तो होंठों के तालों को मैंने खोला नहीं, अभी से दिल तेरी गलियों में शोर शर कैसा। क्या बात है, क्या अभी बात से है? दिल तेरी गलियों में शोर शर कैसा। ये फैसला भी फना भाई, ये फैसला भी मेरे यार तुझ पे छोड़ा है। हाय हाय हाय, ये फैसला भी, अरे ये फैसला भी मेरे यार तुझ पे छोड़ा है। हुआ है तुझ पे मेरी बात का असर कैसा। ये फैसला भी मेरे यार तुझ पे छोड़ा है। हुआ है तुझ पे मेरी बात का असर कैसा। और फिर बहुत मोहब्बत के साथ तमाम अहबाब की के कदमों में रख रहा हूँ, देखिएगा। गमों की रात तो कट्टे नहीं कटी मौला। गमों की रात तो कटते नहीं कटी मौला, मगर ये दिन मेरे कदमों में मुख्तसर कैसा। क्या बात है, क्या कहते हैं। मगर ये दिन मेरे कदमों में मुख्तसर कैसा। और शेर देखिए एहसान भाई, शेर देखिएगा। और खास तौर पे शुजा भाई तवज्जो चाहूंगा, मैं खुद को रोज बनाता हूँ जी जी, तोड़ देता हूँ। मैं खुद को रोज बनाता हूँ। क्या बात है, क्या मिश्रा। तोड़ देता हूँ, मुझे मिला है विरासत में ये हुनर कैसा। क्या कहने, क्या हुनर। मैं खुद को रोज बनाता हूँ, तोड़ देता हूँ। अरे मैं खुद को रोज बनाता हूँ, तोड़ देता हूँ। मुझे मिला है विरासत में ये हुनर कैसा। मुझे मिला है विरासत में ये हुनर कैसा। हर एक शेर के फना भाई, हर एक शेर के होने पे सोचता हूँ जरूर। हर एक शेर के होने पे सोचता हूँ जरूर। हर एक शेर के होने पे सोचता हूँ जरूर। दिया है तोहफा ऐसा। हर एक शेर के होने पे सोचता हूँ जरूर। दिया है तोहफा मुसीबत में डालकर कैसा। और शेर देखिएगा कि जहां जहां से मैं गुजरा वहीं वहीं लौटा। जहां जहां से मैं गुजरा वहीं वहीं लौटा। लौटाने पैरों तले था मेरे सफर कैसा। क्या बात है, न जाने पैरों तले था मेरे सफर कैसा। और मक्ता देखिए मैं एक मौज नसीमी हूँ बस कहा मैंने। मैं एक मौज नसीमी हूँ बस कहा मैंने। ये साजिशों का समंदर इधर उधर कैसा। ये साजिशों का समंदर इधर उधर कैसा। मैं खुद को रोज बनाता हूँ, तोड़ देता हूँ। मुझे मिला है विरासत में ये हुनर कैसा। मुझे मिला है विरासत में ये हुनर कैसा। मोहब्बतें आपकी यकीनन हमारा सरमाया है। मौजूद सुखन अदबी फोरम के जेरे तमाम महफिल मुशायरा नंबर 241 सिलसिले जुड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, इंटरनेट के
मसरूफियात इंटरनेट की एक जो कहते हैं कि अंगड़ाइयाँ जारी हैं, और इन अंगड़ाइयों में हमारे दोस्तों से हमारा रابطہ टूटता है, फिर जुड़ता है, फिर टूटता है, फिर जुड़ता है, सिलसिला चल रहा है। इब्न अज़ीम फ़ातमी हमारे साथ मौजूद हैं, हम चाहेंगे कि कलाम इब्न अज़ीम फ़ातमी भी हमारी इस आप सबकी समातों को नज़र करें। 2 घंटे 57 मिनट की हमारी नशरियात हो चुकी है, हम कोशिश करेंगे कि हमारे साथ रابطہ जुड़ जाए फना शमोगा का, क्योंकि हमने ऐलान किया था कि आज के इस मुशायरे की सदारत फना शमोगा कर्नाटक हिंदुस्तान से कर रहे हैं। अगर वो नहीं आए तो फिर हम अब एक गज़ल सुनते हुए अपने मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। इब्न अज़ीम फ़ातमी भी हमारे साथ मौजूद हैं, शुजाउल समा खान शाद मौजूद हैं, एहसान इलाही एहसान मौजूद हैं। इब्न अज़ीम फ़ातमी से दरख्वास्त गुजारूँ के कलाम नज़र जी गज़ल के किसी से कुछ शिकायत भी नहीं है, क्या कहने किसी से कुछ शिकायत भी नहीं है, जो वहशत थी वो वहशत भी नहीं है, अजब मसरूफियत का सिलसिला है, अजब मसरूफियत का सिलसिला है, मिलूं खुद से ये फुर्सत भी नहीं है, वाह अजब मसरूफियत का सिलसिला है, मिलूं खुद से ये फुर्सत भी नहीं है, और तुम्हारी बेरुखी है और मैं हूं, तुम्हारी बेरुखी है और मैं हूं, गिला करने की आदत भी नहीं है, क्या कहने गिला करने की आदत भी नहीं है, तुम्हारी बेरुखी है, तुम्हारी बेरुखी है और मैं हूं, तुम्हारी बेरुखी है, गिला करने की आदत भी मैं हूँ भाई, बड़ा करने की बड़ा उस्तादाना रहेंगे, बड़ा बड़ा उस्तादाना रहेंगे, ये छोटा मिसरा है मगर क्यों नसीब भाई कमाल है, फिर पढ़िए गिला करने की आदत भी नहीं है, वाह गिला तुम्हारी बेरुखी है और मैं हूँ, गिला करने की आदत भी नहीं है, गिला करने और कटी है रायगानी में हमारी, कटी है रायगानी में हमारी, हमारे पास मोहलत भी नहीं है, हमारे बहुत खूब कटी है रायगानी में हमारी, हमारे पास मोहलत भी नहीं है, और कुवा है मुजमहिल बेहौसला है, कुवा है मुजमहिल बेहौसला है, चला आऊं ये हिम्मत भी नहीं है, चला हूँ ये हिम्मत भी नहीं है, और सरे मख्ता के शिकायत क्या करूं तुमसे बताओ, शिकायत क्या करें तुमसे बताओ, तुम्हें जब कोई चाहत भी नहीं है, अरे क्या कहने क्या कहने, शिकायत क्या करूं तुमसे बताओ, तुम्हें जब कोई चाहत भी नहीं है, और मख्ता देखिएगा कि अजीम ऐसा हुआ है ला ताल्लुक, अजीम ऐसा हुआ है ला ताल्लुक, किसी से कोई निस्बत भी नहीं है, क्या किसी से कोई निस्बत भी नहीं है, किसी से कुछ शिकायत भी नहीं है, जो वहशत थी वो वहशत भी नहीं है, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, क्या कहने इब्न अज़ीम फ़ातमी, बहुत खूबसूरत गजल, और माशाल्लाह से बिल्कुल माइक वाइक भी सही हो गया, आपकी अपनी सुनाने की बारी आई, अरे इनकी अपनी सुनाने की बारी आई तो सब चीज सही हो गई, और जब हमारी बारी थी तो खड़खड़ खड़खड़ चल रही थी, है ये साजिश क्या है इब्न अज़ीम फ़ातमी, ये साजिश कभी एक शख्स होता था, कभी आधा, कभी डेढ़, माइक रोजाना 12 बजे के बाद ठीक हो जाता है, अच्छा मतलब लोगों का दिमाग 12 बजे के बाद खराब होता है, इनका माइक 12 बजे के बाद सही होता है, सही हो जाता है, तो डिवाइस लगाई हुई है इन्होंने बड़ी प्रेसिशन वाली कोई है जी। अब हम चलेंगे शुजाउद्दीन खान शाद की जानिब, और उनसे दरख्वास्त गुजारें के कलाम नजर सामीन करें। फना शमोगा हमारे साथ मौजूद हैं, आज की इस महफिल की सदारत कर रहे हैं, यकीनन
बहुत मोहब्बत करने वाली शख्सियत फना शमोगा कर्नाटक हिंदुस्तान से हमारे साथ मौजूद है। शुजाउज़्ज़मा खान शाह से दरख्वास्त गुजारूँ कि अपना कलाम अज़ीज़ सामईन करें, फिर एहसान इलाही एहसान को समाप्त करेंगे। फना शमोगा पे हम अपने मुशायरे का अख्तिताम करते हुए इब्ने अज़ीम फातमी से दरख्वास्त करेंगे कि वो दस्ते दुआ बुलंद करें। शुजाउज़्ज़मा खान शाह से दरख्वास्त गुजारूँ कि कलाम नज़ीम भाई दाग की ज़मीन में एक एक तरही गज़ल थी तो वो मुझे आपकी दाग आपने भी पढ़ी दाग की जी जी तो मुझे याद आ गई ये कि मुद्दत से यही खूने जिगर देख रहे हैं, मुद्दत से यही खूने जिगर देख रहे हैं, हम देखने वालों की नजर देख रहे हैं, हम देखने वालों की नजर देख रहे हैं। हाँ शुजा भाई ये दाग का मिसरा है जी जी, ये मुझे पता नहीं था, ये मुझे पता नहीं था, ये वो निगार अदब का मुशायरा हुआ था उसमें थी। हाँ ये मिसरा बज़्म निगार अदब के मुशायरे में दिया गया था। हाँ हाँ उसमें उन्होंने जी जी हाँ इसमें जी जी हाँ बहुत बहुत जी अता कीजिए तो क्या जी जी मुद्दत से यही खूने जिगर देख रहे हैं, हम देखने वालों की नजर देख रहे हैं, और क्या कीजिए गिरती हुई अकदार का मातम। एहसान भाई क्या कीजिए गिरती हुई अकदार का मातम, मशरिक में है मगरिब का असर देख रहे हैं, मशरिक में है मगरिब का असर देख रहे हैं, क्या कीजिए गिरती हुई अकदार का मातम, मशरिक में है मगरिब का असर देख रहे हैं, और अब पाकी दामा की हिकायत से मफर क्या, अब पाकिये दामा की हिकायत से मफर क्या, आलामे जमाना है जिधर देख रहे हैं, आलामे जमाना है जिधर देख रहे हैं, और बदला है न बदलेगा दिले जार का मौसम, बदला है न बदलेगा दिले जार का मौसम, हर रोज कोई ताजा खबर देख रहे हैं, हर रोज कोई ताजा खबर देख रहे हैं, और मट्टी का बनाया था घरोंदा के रहेंगे हम बादे मुखालिफ का शरर देख रहे हैं, हम बादे मुखालिफ का शरर देख रहे हैं, और इस तलखिये दौरा में गिरा बारिये हालात, इस तलखिये दौरा में गिरा बारिये हालात, ए जाने जिगर रूहे सफर देख रहे हैं, ए जाने जिगर रूहे सफर देख रहे हैं, और इस कारगहे जीस्त में ये हिस के मारे, इस कारगहे जीस्त में ये हिस के मारे, बीना है बांदाजे दिगर देख रहे हैं, बीना है बांदाजे दिगर देख रहे हैं। और नसीम भाई देखिएगा कि हर बाम पे बैठा है यहाँ एक मदारी, हर बाम पे बैठा है यहाँ एक मदारी, और हम हैं के कमालाते हुनर देख रहे हैं, हम हैं के कमालाते हुनर देख रहे हैं, हर बाम पे बैठा है यहाँ एक मदारी, हम हैं के कमालाते हुनर देख रहे हैं, और अबतर के ताल्लुक पे भी हो जाए कोई बात, अबतर के ताल्लुक पे भी हो जाए कोई बात, हम शाद हैं और राह गुजर देख रहे हैं, हम शाद हैं और राह गुजर देख रहे हैं, मुद्दत से यही खूने जिगर देख रहे हैं, हम देखने वालों की नजर देख रहे हैं, देख रहे हैं। क्या कहने शुजाउज़्ज़मा खान शाद खूबसूरत गजल हमारी समातों की नजर कर रहे थे। यकीनन असातिज़ा के जमीनों में शेर कहना बहुत ही एक मेहनत तलब काम है, और वो शेर ऐसा कि अपनी उसमें अपना इस्लूब बोले, अपना लहजा बोले,
एक बहुत खूबसूरत गजल शुजाउद दौला खान साहब जी, बहुत शुक्रिया नसीब भाई। और अब हम चलेंगे प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान की जानिब चकवाल और उनसे दरख्वास्त गुजारें कि अपना कलाम करें, मुशायरा इख्तिताम पर है, फिर इसके बाद साहिब सदर फना शमोगा हमारे साथ मौजूद हैं कर्नाटक हिंदुस्तान से, उन्हें समाप्त करेंगे और अपने मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। एहसान इलाही एहसान चकवाल से दरख्वास्त गुजारूँ कि अपना कलाम अजीज सामीन करें। जी मैम भी नसीम भाई गजल पेश कर रहा हूँ, तरह ही मुशायरे की थी ये, अब्बास ताबश का मिसरा शेर था और उसमें मिसरा था, हंसने नहीं देता कभी रोने नहीं देता, जी जी ये दिल तो कोई काम भी होने नहीं देता, जी जी अच्छा हंसने नहीं देता है, तब आजमाई किसी मैंने भी, जी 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 जब जब काम कोई होता है होने नहीं देता, हाँ जब काम कोई होता है होने नहीं देता, वो ख्वाब हमें कोई परोने नहीं देता, क्या कहने क्या कहने क्या कहने, जब काम कोई होता है होने नहीं देता, वो ख्वाब हमें कोई परोने नहीं देता, ये रस्म यहाँ पर ही नजर आती है वरना, ये रस्म यहाँ पर ही नजर आती है वरना, बूढ़ों को कहीं कोई खिलौने नहीं देता, ये रस्म यहाँ पर ही नजर आती है वरना, बूढ़ों को कोई कहीं कोई खिलौने नहीं देता, क्या बात, जो बात वो करता है तो कहता है कि अब बस, जो बात वो करता है तो कहता है कि अब बस, जो बात वो करता है बुलाने नहीं देता, वो जागता रखता है तो बेगार की खातिर, वो जागता रखता है तो बेगार की खातिर, हम नींद में जाते हैं तो सोने नहीं देता, क्या कहने, वो जागता रखता है तो बेगार की खातिर, वाह वाह वाह, हम नींद में जाते हैं तो सोने नहीं देता, क्या बात, हंसना तो हमें कब से यहाँ भूल गया है, क्या कहने, क्या कहने, बहुत है, हंसना तो हमें कब से यहाँ भूल गया है, बच्चों की तरह खुल के भी रोने नहीं देता, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, हंसना तो हमें कब से यहाँ भूल गया है, बच्चों की तरह खुल के भी रोने नहीं देता, हम दर्द मेरा उनको अचक लेता है छप से, हम दर्द मेरा उनको अचक लेता है जब से, वो अमन दामन मेरा अश्कों से भिगोने नहीं देता, बहुत अच्छे, दामन मेरा अश्कों से भिगोने नहीं देता, हम दर्द मेरा उनको अचक लेता है जब से, दामन मुझे अश्कों से भिगोने नहीं देता, मकसद है जो उसने लगाए थे बड़ी चाह से मुझको, जो उसने लगाए थे मुझे बड़ी चाह से मुझको, एहसान कभी जख्म वो धोने नहीं देता, बहुत अच्छा, जब काम कोई होता है होने नहीं देता, वो ख्वाब हमें कोई परोने नहीं, शुक्रिया, क्या कहने क्या कहने, प्रोफेसर एहसान इलाही एहसान गजल हमारी समातों की नजर कर रहे थे, बहुत खूबसूरत उम्दा एहसान इलाही एहसान अपना कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे, माजो सुखन नंबर 241 इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है और हमारे साथ कर्नाटक हिंदुस्तान से फना शमोगा मौजूद है आज के इस मुशारे नंबर 241 की सदारत कर रहे हैं, फना शमोगा से दरख्वास्त गुजारूं के सदारती कलाम नजर सामीन करें, जी फना भाई जी मैं बिल्कुल मौजे सुखन तमाम अरकान और शोरा इकराम के दरमियान मौजूद हूं और आपकी बारगाह में बेहद शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे इस काबिल समझा, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूँ कि इस मौजे सुखन को हमेशा कामयाब
اور بلند پروازی عطا فرمائے آمین آمین شکریہ غزل کا مطلب سماعت جی عطا کی ایک امید کی شمع وہ جلا جاتا ہے ایک امید کی شمع وہ جلا جاتا ہے مانگنے والا دعا دے کے چلا جاتا ہے مانگنے والا دعا دے کے چلا جاتا ہے ایک امید کی شمع کو جلا جاتا ہے واہ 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 مانگنے والا دعا دے کے میں تیرے دل میں رہوں سوچ رہا ہوں کب سے کیا کہنے کیا کہنے عظیم بھائی میں تیرے دل میں رہوں سوچ رہا ہوں کب سے کب تلک غیر کے آنگن میں رہا جاتا ہے آئے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے نسیم بھائی یہ شعر آپ کی بارگاہ میں رکھ رہا ہوں ان سے ملتے ہی بدلتے ہیں خیالوں کے خیال ان سے ملتے ہی بدلتے ہیں خیالوں کے خیال کہنا کچھ اور تھا کچھ اور کہا جاتا ہے کچھ اور کہا جاتا ہے ان سے ملتے ہی بدلتے ہیں خیالوں کے خیال کہنا کچھ اور تھا کچھ اور کہا جاتا ہے اور چند ذہنوں میں میرے نام کے پرچے نکلے واہ چند ذہنوں میں میرے نام کے پرچے نکلے ان کی غزلوں کو زمانے میں سنا جاتا ہے کیا کہنے اور مختا جس نے ایک بار فنا دیکھ لیا ہے اس کو جس نے ایک بار فنا دیکھ لیا ہے اس کو میں قدے میں کہاں اس سے رہا جاتا ہوں رہا جاتا ہے اور مانگنے والا دعا دے کے چلا جائے شکریہ جی شکریہ فنا بھائی وہ غیر کے دل میں غیر کے دل میں میں تیرے دل میں رہوں سوچ رہا ہوں کب سے ہائے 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 میں تیرے دل میں رہوں سوچ رہا ہوں کب سے کب تلک غیر کے آنگن میں رہا جاتا ہے فنا بھائی بہت خوبصورت شعر بہت خوبصورت شعر اور اس شعر کو پر مل جائے گا اس شعر کو پر مل جائے گا تلک ختم کر کے کہاں کر کے پڑھیں دیکھیں مزہ آ جائے گا میں تیرے دل میں رہوں سوچ رہا ہوں کب سے کیا کہنے بنا شمورا بہت اعلیٰ اور بہت بھائی شکریہ آپ کے آپ کا ممنون آپ کا مشکور ہوں میرے بھائی جی اور فنا شموگا ضیا بھائی نے ہمیں جوائن کیا رابطہ منقطع ہو گیا تھا ضیا بھائی فنا شموگا صدارتی کلام آج سماپت جی جی ہو چکا صدارتی کلام دعا فرمائیے نہیں نہیں میں میری محبت بھی تو دیکھیے نا کہ فنا شموگا صدارتی کلام پیش کر رہے تھے اور آج کا مشاعرہ موج سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام محفل مشاعرہ نمبر 241 باضابطہ طور پر اختتام پذیر ہوا ہمارے ساتھ کیونکہ ہم محبتوں کے امین ہیں اور محبتوں کو فروغ دیتے ہیں ضیا باغپتی بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں میں آخری کلمات کے لیے جو میں ادا کرتا ہوں میں ضیا باغپتی بھائی سے درخواست گزاروں کہ وہ آخری کلمات جو ہیں مشاعرے کے اختتامی کلمات وہ ادا کریں اس کے بعد ابن عظیم فاطمی دست دعا بلند کریں گے جی ضیا بھائی جی موج سخن کے تمام ممبران کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جو سلسلہ شروع کیا ہے گنگا جمنی تہذیب کا اس کو فروغ ملتا رہے اور
हमारे आज दो तीन भाइयों ने कुछ ऐसा एहतजाजी कलाम पढ़ा तो मुझे गिरा गुजरा थोड़ा। ऐसा कलाम पढ़ना चाहिए क्योंकि इंटरनेशनल पेज है आपका जी। उनके लिए जो दो भाई थे हमारे, एक तो नेपाल से और एक हिंदुस्तान से, कुछ एहतजाजी उनका कलाम था, तो मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो ऐसा कलाम पेश करें क्योंकि ये इंटरनेशनल पेज है, ये शेर उन तक पहुंच जाए कि घर की जो बात घर में रही तो ही घर रहा, घर की जो बात घर में रही तो ही घर रहा, घर का हर एक शख्स बड़ा मोतबर रहा। क्या कहने जिया भाई, क्या कहने, बहुत बहुत आपने मेरे दिल की बात कही है जिया भाई, मुबारकबाद मुबारकबाद। आपने यकीन कीजिएगा कि मेरे दिल की बात की है। और इसके साथ साथ निगार नाज बानो भी यहाँ गजल पढ़ रही थी, वो गजल भी मुनासिब नहीं थी, मैंने मजबूरन सिलसिला यहाँ से मुनखता किया। उनको भी खवातीन चाहिए कि वो भी कलाम जरा सोच के लेकर आए कि वो किस, देखो हर मुल्क के अपने अपने मसाइल होते हैं, अपनी अपनी सब चीजें, लेकिन क्या होता है इंटरनेशनल पेज है तो उस पर बड़ी एहतियात से सुनाना चाहिए कि हमको क्या पढ़ना है। गजल के वो सारे और सारी चीजें हैं वो पढ़ देनी चाहिए, लेकिन खास तौर से कोई एहतजाजी कलाम या सियासी रंग ना दिया जाए उसको। ये मेरी गुजारिश है सभी लोगों से, बहुत तो यही मेरा मस्बत बात जी, बहुत मस्बत बात जिया बागपति भाई हिंदुस्तान से, बहुत खूबसूरत बात। और यही बात है, यही एक नुमाइंदगी है और यही एक हमारे होने की अलामत है कि हम वो बात करते हैं, मोहब्बतों की बात करते हैं, मोहब्बतों को फ़रोग देते हैं। और यकीनन हम अमन के सफ़ीर हैं क्योंकि हम उर्दू अदब के मुतवाले हैं, उर्दू अदब के खिदमत गुजार हैं और उर्दू अदब के हम नौकर हैं, खिदमत कर रहे हैं। और यकीनन हम अदब की खिदमत कर रहे हैं, अदब को फ़रोग दे रहे हैं, अदब को परवाज दे रहे हैं। और इस अदब की मोहब्बत में हमें अल्लाह तबारक ताला ने यह कुव्वत अता की है कि हमने एक ऐसा प्लेटफार्म यहाँ मुनक़िद कर दिया है, एक ऐसा प्लेटफार्म हमने सजा दिया है जो गोशा नशीन शोरा कराम के लिए भी है, नए लिखने वालों के लिए भी है, सीनियर शोरा कराम के लिए भी है, असाज़ा के लिए भी है कि वो जो इस कोरोना घुटनज़दा माहौल में अपने घरों में मुक़य्यद हैं वो यहाँ आए, अपने शेर से अपने होने का ऐलान दुनिया उर्दू में करें। मैं इसीलिए दुनिया उर्दू कहता हूँ कि मैंने इन सरहदों को अपने जानिब से एक नक्शे पर मैंने ख़त्म करके पूरी और शेर की दुनिया को, जो लोग शेर कहते हैं चाहे वो कहीं से भी हो, मैं उसे दुनिया उर्दू कहता हूँ। ये मेरा मोहब्बतों का एक मैंने इस्तारा बनाया है और मेरी कोशिश है कि इस दुनिया उर्दू को परवाज मिलती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह मौज सुखन अदबी फोरम के ज़ेर एहतमाम महफिल मुशारा नंबर 241 इख्तिताम पज़ीर हुआ और मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया भी अदा करता हूँ, ग्रुप एडमिन का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो जिन जिन ने हमें अपने पेज तक रसाई दी। दौरान नशरियात अगर कोई गलती कोताही कमी खामी कोई ऐसी बात हो गई हो जो आपके दिल पर गरा गुजरी हो तो मैं दस्त बदस्ता माफ़ी का तलबगार हूँ। दोस्तों दुआ कीजिएगा सेहत के लिए, तंदुरुस्ती के लिए, अल्लाह तबारक ताला हम सबको तवाना रखे, सेहतमंद रखे। अपने मेज़बान नसीम शेख को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, फी अमानिल्लाह, शब बख़ैर। कल रात 9 बजे इंशाअल्लाह ताला 242वें मुशायरे के साथ मुलाकात करेंगे, हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, फी अमानिल्लाह। इब्ने अज़ीम फ़ातमी से दरख्वास्त गुज़ारूँगा दस्ते दुआ बुलंद करें। والسلام على المرسلين وخاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا ستار يا غفار يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام يا أكرم الأكرمين يا راحم المساكين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا رب كريم ہمارے تمام صغيرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما يا رب كريم ان گناہوں کو معاف فرما جو دعاؤں کی قبولیت کی راہ میں رکاوٹ ہے یا رب کریم اس کے حلال خیر و برکت فراخی و وسعت عزت و عافیت سکون و رحمت والا عطا فرمائے رکھ آمین یا رب کریم تمام بیماروں کو نیک اعمال کے لیے صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما بالخصوص نسیم شیخ طاہر سلیم سوز اور جو دوست احباب عزیز اقارب بیمار ہیں ان تمام کو صحت و عافیت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ صحت عطا فرما یا رب کریم تمام مومنین و مومنات و مسلمین و مسلمات جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان تمام کی مغفرت فرما ان کے سیئات کو حسنات سے تبدیل فرما اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما
بالخصوص ہمارے والدین عزیز اقارب دوست احباب سب کی مغفرت فرما سب کو بلند درجہ جنت الفردوس میں عطا فرما یا رب کریم ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا بن مانگے عطا فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن شرور و فتن آفاتحات سات و بلیات سے پناہ چاہیے ہمیں بھی ان سے پناہ عطا فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور و فتن آفات حادثات و بلیات سے پناہ چاہی ہے ہمیں ان سے پناہ عطا فرما یا رب کریم ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا آپ نے جو کچھ امت کے لیے مانگا ہے یا رب کریم ہمیں اس میں حصہ عطا فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله